बहुत बड़ा एक पूरा कराया जाए तो एक खंड है अपने में, और मातृशक्ति अध्याय से शुरू करके अगर हम आहार विद विशेष आयतन पर जाते हैं तो आज की तारीख में जो सबसे ज्यादा रेखांकित करने का समय विषय रहेगा वो है हमारा संयोग विरुद्ध आहार। तो हम चाहेंगे संयोग विरुद्ध आहार पर उनके अपने कुछ और अधिक अनुभव हैं तो उन पर अधिक हाईलाइट करेंगे, ऐसी हमारी कामना है। तो आज के समस्त फ्लोर के डिग्नेटरीज का सम्मान करते हुए, आदर करते हुए अपने गेस्ट स्पीकर्स का हम स्वागत करते हैं, और अधिक समय न लेते हुए हम पुनः प्लेटफॉर्म को डॉक्टर पवन शर्मा जी को वापस करते हैं कि वो आगे के संचालन का कार्य संपन्न कराएं। डॉक्टर पवन शर्मा जी धन्यवाद, बहुत बहुत नमस्कार। धन्यवाद सर, बहुत बहुत धन्यवाद आपका, सभी का पुनः धन्यवाद, आदरणीय प्रेम शंकर पांडे जी का, तपन कुमार जी का, और जितने लोग हमारे साथ, डिग्निटी सत्यपाल जी का, मीना जी का, जितेंद्र जी का, मैं जगदीश्वर जी का आभार नहीं भूल सकता, सचिन जी का, ये आज जयेश जी भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं जो रोज हमें सहारा और साथ देते हैं, यहाँ के एनर्जेटिक और डायनेमिक एक्सपर्ट हैं। तो आज हम सुनने जा रहे हैं महर्षि चरक के जन्मोत्सव के पाक्षिक उत्सव की और थर्ड डे की एक संभाषा, जिस संभाषा में मेरे साथ मेरी बहन डॉक्टर मीना टांडले जी मौजूद हैं, वो उभरती हुई प्रतिभा, असिस्टेंट प्रोफेसर, संस्कृत यूनिवर्सिटी, डिपार्टमेंट ऑफ संहिता एंड सिद्धांत। वेलकम वेलकम मैडम, वेलकम डॉक्टर मीना जी, स्वागतम, नाउ स्टेज इज योर्स। मीना जी आपकी, काइंडली अनम्यूट योर सेल्फ। डॉक्टर मीना जी नमस्ते। नमस्कार, स्वागतम। आपकी आवाज नहीं आ रही है मैडम। अपनी वार्ता जारी कर दीजिए, स्लाइड इतने में जो स्क्रीन शेयरिंग की बात आ रही है जिससे कि हम लोग कनेक्टेड महसूस करें। डॉक्टर मीना जी हरिओम, मेरी आवाज थोड़ा आप स्पीकर और थोड़ा सा कनेक्शंस देख लीजिए, कहीं पे लूजिंग है। आवाज आ रही है सर अभी? आराम से जी। नमस्ते, आई एम डॉक्टर मीना टांडले, असिस्टेंट प्रोफेसर इन डिपार्टमेंट ऑफ संहिता एंड सिद्धांत एट संस्कृत फ्यूचर एडवांस टेक्नोलॉजीज, रिविजिटिंग चरक संहिता। What is knowledge? Knowledge is a fact, information, and skills acquired through experiences or education. Knowledge is either theoretical or practical understanding of any subject. It is an awareness or familiarity gained by experiences of a fact or situation. In Ayurveda, the term knowledge is known as jnana. The term is given as a jnana, and which is originated from the root gya dhatu, which means to know or to be aware of. Madam, your slides are not shared. Charak Samhita is one of the main Ayurveda texts to gain knowledge of Ayurveda, and after getting the knowledge of Ayurveda, we eventually get the knowledge of this world and other world too. Charak Samhita contains 8 sections and 120 chapters.
मीना जी स्क्रीन शेयरिंग नहीं हो रहा है। अच्छा सर रीशेयर करते हैं। स्टॉप शेयरिंग। समथिंग पासिंग एक्सक्यूज इज देयर। Yes, now it is shared. Yes. Okay. So, namaste again, everyone. I'm Dr. Meena Tandale, assistant professor. And today's my topic is future advanced technologies and revisiting Charak Samhita. Am I audible, sir? Very nice. Loud and clear. Please proceed. Yes. Okay. So, first, what is knowledge? Knowledge is a fact, information, and skills acquired through experiences or education. Knowledge is either a theoretical or practical understanding of a subject. It is an awareness or familiarity gained by experiences of a fact or situation. In our Ayurveda, the term knowledge is known as jnana. At various in various concepts, we understand this term we get. The jnana, it is originated with the root gya dhatu, which means to know or be aware of. Charak Samhita is one of the main Ayurveda texts to gain knowledge of Ayurveda. And after getting the knowledge of Ayurveda, we eventually get the knowledge of this world and also about the other world too. Charak Samhita contains 8 sections and 120 chapters. It contains the basic principles of medical science, and it also has some reflections of the advanced technologies which were being used in the ancient time. Let us see some journey about the formation of Charak Samhita. Lord Brahma first memorized the knowledge of Ayurveda and he taught it to Daksha Prajapati. From Daksha Prajapati, the knowledge of Ayurveda was transferred to Ashwini Kumar and then onwards to Lord Indra. Till this time period, like from Lord Brahma to Lord Indra, the knowledge of Ayurveda was present in the heaven, that is considered as some space or place outside the earth. And after that, from there, the knowledge of Ayurveda was brought by Bharadwaj Rishi to earth. And from Bharadwaj Rishi, he taught this knowledge to many sages. Out of them, Atreya Punarvasu was one who taught this knowledge to his 6 disciples, Agnivesh, Jatukarna, Sharpani, Parashar, Harit, and Bhel. Out of these 6 disciples, Agnivesh, Acharya Agnivesh got the first thought to write this knowledge, the Ayurveda knowledge, into a scripture form, and he formed the first Ayurveda text on earth, that was Agnivesha Tantra. This Agnivesha Tantra was redacted by Acharya Charak in 2 to 3rd century BC and he formed the Charak Samhita. Over the period of time, this Charak Samhita got scattered and 41 chapters were lost due to natural calamities and many other factors, which were fulfilled. These 41 chapters were then fulfilled by Acharya Drudabala in 4th century AD and made it, and he made this Charak Samhita intact, which we are reading nowadays, which is containing 120 chapters and 8 sections. Now let us focus upon the advanced technology, which are the center of attraction and need of the present time. Space travel. Space travel is the travel that occurs to the outer space beyond Earth. The space travel needs a special spacecraft or spaceship known as space shuttle. Our Earth atmosphere is divided into some parts which we talk about when we talk about some space travel, like troposphere. It is 10 to 20 kilometers above the Earth. And when our airplane, where our airplanes
or aeroplanes fly, that area of atmosphere is known as troposphere. Above this troposphere, there is a stratosphere where aura lights, which are mostly seen in the Scotland, the lightnings, the green and the purple lights of the refraction of the sun, it is being seen. So that is seen in the stratosphere. Above this stratosphere, there is a mesosphere in our atmosphere where the meteors are burnt and we see the शाइन ऑफ दिस मेटियोर्स, जो हम बोलते हैं कि तारे टूट रहे हैं और तारों की लाइट दिखती है हमको, दैट आर ऑल मेटियोर्स एंड इट इज एट द मीजोस्फेयर. एंड अबव दिस मीजोस्फेयर आवर अर्थ इज हैविंग द थर्मोस्फेयर वेयर आवर स्पेस स्टेशन एंड सैटेलाइट्स आर बींग प्लेस्ड. एंड अबव दिस थर्मोस्फेयर एक्सोस्फेयर, दैट इज वी कॉल द आउटर स्पेस ऑफ द अर्थ, इट इज बींग देयर. So this is all about the how this our when we are talk about the outer space, it means travel from in the exosphere, from earth to exosphere. And so our space research center are always curious about knowing the life beyond earth. And so far we have no understood a lot about our earth. Now the curiosity has come to planets. So many almost so far there are 615 humans have done the space travel till now. And the first space travel, the human space travel, was done in on the 20th April 1961, when Yuri Gagarin, astronaut, traveled the space. Whereas the first crew who landed on the celestial body, another space body other than the earth, that is moon, so this crew whole landed was in 1969, and the mission was very well known with everyone, that is Apollo 11. And from the India, the first Indian who done the space travel was Rakesh Sharma in 1984. And if we talk about the space travel, the humans traveling out other than earth, outer to the earth, the last space human travel, the human space travel, is done by China, and it is very recent, 2 months before only. It is on the 5th June 2022. So in all total, what we understand is that, you know, space travel is the present time center of attraction of the modern science, and they are finding various technologies, where many techniques to make the space travel easy, and to make the techniques which through which we can understand the other world also. And such kind of space travel is already mentioned in our Charak Samhita, in the Charak Sutrasthan first chapter itself, where it is stated that Bharadwaj Rishi traveled to king of gods Lord Indra, that is in the heaven, a place other than earth, to learn the knowledge of Ayurveda, and then he returned to earth and spread the knowledge of Ayurveda among all other scholars. The beautiful quote here tells us everything about the space travel, but there is nothing is mentioned about the space shuttle or any spacecraft he has taken. So at that time they might have some advanced technologies for space travel, which are better than what we are possessing nowadays, because without spacecraft or without any instrument, any devices which are being mentioned, nothing is mentioned there. It is directly stated that Bharadwaj Rishi, with the tapobala, he traveled to the other space, other planet, other heaven, and gained the knowledge. So such kind of description always tell us that today's the modern science need to understand about the Charak Samhita, their codes, their meanings, their bhavarths, and understand that there may be in the future the some technologies we can find from them, that without spacecraft also one can travel to the space and the outer space. The next center point of attraction of this modern science nowadays is the time travel. Time travel is a method or a technique in which a person is going either forward or backward in time without any physical change to their body. So far it is hypothetical in current modern science, but researches are going on theoretically, and many scientists are curious about finding new techniques, new devices about this. A famous scientist
Dr. Einstein described that we live in our four-dimensional continuum in which the space and time is interchangeable. The faster we move through the space, the slower we move through the time. So this quote and this statement is worldwide accepted by many other scientists. Some other scientists tell about magnetic field and its effect for time travel, where they say that magnetic field have a property for the frictionless faster movement. Another theory which are emerging now is the wormhole in the space, which means that there is a shortcut from one point in space-time to the another. But all these are all theoretically going on, nothing practical or established till now, because once we are talking about a time travel, it means there should not be the physical change in the body. And without a physical change, one either go forward or backward to the time. So such kind of description, a resemblance on the reflection of time travel is also seen in our Charak Samhita. In Charak Sutra Sthan, Charak Samhita Sutra Sthan, 11th chapter in 18th and 19th quote and the shloka, where the Apta Purush is being described, where it is mentioned that the person whose mind is devoid of rajas, that is an hyperactivity, or the tamas and the tamas. In other words, it is stated that who is possessing a sattvic mind, that is pure and stable mind, is the term for apta. So such persons are called as apta, and such person receive the knowledge of three stages of time, that is past, present and future, without any obstruction. So, and such persons always say truth. So this descriptions tell us and gives us some idea that time travel is an area of mind instead of a physical body. So our modern science need and must revisit our Charak Samhita and some other ancient texts also, the Vedas also, to gain the complete knowledge about human mind first, and also they should get the knowledge of human mind, because it is the tool for the time travel. And it can prove a very great link for this time travel. So modern science must revisit Charak Samhita once for regarding this time travel. Another point of attraction nowadays is the hibernation, which is very much in a boom nowadays in the modern medical practice also, as well as for the space research centers also. Hibernation actually seen in many natural way in some animals to conserve the energy to survive adverse weather conditions or the lack of food. Hibernation is a state where one is entering into a state of torpor, where the bodily functions are reduced to the minimum and the body is conserving the energy to survive more. A natural human hibernation is seen in 2010. When a team by Herbert Benson of Harvard Medical School and M.S. Malhotra from the Medical Commission of the Indian Olympic Association published a case where they found that a Buddhist monks from Romtek Monastery in the Sikkim had undergone advanced meditative stage, and they found that their metabolic rate was reduced to 64%. So it was a natural human hibernation. Another case also reported in 2006, where a Japanese citizen, he met an accident and got his broken pelvis, and he remained in a hibernated state, in a unconscious state outdoor for 24 days. And before, he was discovered by a tracker, and later on he was survived and soon recovered fully. So this was also a natural human hibernation. Nowadays, medical science is finding ways for the artificial human hibernation, because there are many advantages for the human hibernation with this particular things, because it for the reduction in weight of the life support system in the extreme conditions, for example, in the disasters, in the wars, and even for the space travel, when we are traveling to the many longest distance from our Earth, at that time, the minimal the life support system we need, the more we can survive. So for with human hibernation, one
with the artificial human hibernation, this one can live longer. So it reduces the aging process also. And with this human hibernation, protection from the dysbarism, thermal stress, trauma, bacteremia, and the radiation also can be done. And along with this, there is a psychological stress release also with the human artificial human hibernation. So nowadays, modern science is being very keen to find the ways for finding the technologies and the techniques for the artificial human hibernation. And if we see nowadays in the clinical practice, we are actually doing a little bit of this by controlling the hypothermia and metabolism in the cardiac surgery. So such things are already going on, but we are finding a total human hibernation techniques nowadays. And such type of technique is already mentioned in our Charak Samhita, in Droni Praveshik Rasayan of Charak Chikitsa Sthan, Ayurved Samuthaniya Rasayanapad, where it is stated that drink juice of any one of the herbs, 8 herbs, that is Brahma Suvarchala, Aditya Varna, Nari, Kashtagandha, Sarpa, Soma, Padma, or Aja. Out of these 8 herbs, drink juice of any one of the herb, then lie down in a wooden boat which is prepared from wet wood of palash tree, fully anointed with ghee. After this, the person goes into sleep for 6 months. After 6 months, when he wakes up, then give him goat's milk to drink. And with this, there are many advantages after this procedure. That is, the person gains against the age, enhancement of the age can be occurred, and the person the enhancement in the color and complexion can be gained, the enhancement in the voice quality, and the person gains the extraordinary memory, and he gains the supernatural power of vision and hearing, and such person can live up to 10,000 years also. So such kind of description is already, it is again artificial human hibernation, which is mentioned in the Charak Samhita. So our modern science need to revisit Charak Samhita for such kind of technologies, for finding such kind of ways. So if we see the Charak Samhita and read it completely, thoroughly, एक एक शब्द एक एक पद अगर हम उसका पढ़ते हैं, एवरी कोट एवरी मी एवरी वर्ड विद इट्स कंप्लीट मीनिंग, देन वी अंडरस्टैंड दैट चरक संहिता रिफ्लेक्ट्स द एंशिएंट एडवांस टेक्नोलॉजीज व्हिच वर बेटर देन व्हाट वी आर प्रोसेसिंग नाउअडेज. एंड चरक संहिता ऑल्सो रिफ्लेक्ट्स स्पेस ट्रेवल कैन बी डन विदाउट स्पेस क्राफ्ट, दिस इज अ वेरी हाई टेक्नोलॉजी बट दे वर हैविंग. चरक संहिता ऑल्सो रिफ्लेक्ट्स एंड सेज दैट mind is a tool for time travel. So this is a very very great link to the modern science for who are working on the time travel machines or time travel techniques and the technology. Along with this, Charak Samhita also reflects about the hibernation technique for the enhancement of lifespan, which can be helpful for the welfare of the humankind. So future advanced technologies need to revisit Charak Samhita for the enhancement of their vision and knowledge. Thank you. Excellent, excellent. Very new concept. New concept with Charak Samhita. Agnihotri, sir. Aap mute hain. नमस्कार. थैंक यू सो मच. थैंक्स डॉक्टर मीना टंडले. फर्स्ट ऑफ ऑल आई वुड लाइक टू नो हु हैड बीन योर टीचर्स, बिकॉज विदाउट पेइंग माय रिगार्ड्स टू देम आई मे नॉट स्टार्ट माय वर्ड. सर, माय टीचर्स, सबसे पहले धन्वंतरी भगवान मैं उनको बोलूंगी, क्योंकि ज्ञान जो है वो ज्ञान सबके है, वो सबके है. नहीं नहीं, आप कूटनीतिक आंसर मत दीजिए, वो तो सभी के हैं. आप भौतिक शरीर में जो जिन्होंने आपको ये रास्ता दिखलाया, सर वही बता रहे हैं जो भौतिक शरीर के हैं. सर वो हमारे डॉक्टर जी प्रभाकर राव सर हैं, जिन्होंने पढ़ना सिखाया कि कैसे कैसे हमको एक एक शब्द पढ़ना है, एक एक का भावार्थ समझना है और किस तरीके से पढ़ना चाहिए,
पढ़ते तो हम शुरू से आए हैं, बीएमएस से पढ़ते आए हैं, लेकिन किस तरीके से पढ़ना चाहिए, क्या सोच रखनी चाहिए और हर शब्द में आप 360 डिग्री एंगल से कितना सोच सकते हैं, वो जो सोच और विचार दिया है सर, वो डॉक्टर जी प्रभाकर राव सर ने दिया है और आगे जब बढ़े। हाँ जी सर, थैंक यू, माय ऑल रिगार्ड्स एंड रिस्पेक्ट टू प्रोफेसर जी प्रभाकर राव सर। इम्पोर्टेंट इज दिस दैट यू आर मेंशनिंग, डू यू देयर इन आयुर्वेदिक कॉलेज इन मथुरा? यस सर, नाउ आई हैव जॉइंट एज एन असिस्टेंट प्रोफेसर इन संस्कृति यूनिवर्सिटी। दैट इज संस्कृति यूनिवर्सिटी? यस सर, इट इज आयुर्वेदिक कॉलेज इन इट। वंडरफुल वंडरफुल, all hats off to your knowledge. And Dr. Vaidya Tapan Kumar sir is just indicating that he has to add something, but one few words I would like to say in her commendable speech, that you not only touched that space travel, but you also opened all the newer vistas regarding the, say, Ramayan Kaval and all that. No spacecraft were used by Hanumanji, by all the Mayavi demons and all that. They used to go in space and then disappear themselves and all that. But as far as the written text is available in form of Charak Sangita, it is really to be studied in between the lines and in between the words, that how that was there. And we do hope that when we talk about the Ling Purush, but you told that there was no change in the physical body, but still in Ling Purush or in Panch Mahabhutatmak Sukshma Sharir, they might have made a travel with the spacious, characteristics of that area, that time. Because Meghnad used to go to Indra, and other persons also. Naraji was all having a worldwide and inter-universe visa with him. So no problem to move anywhere. Brahmalok, Vishnulok, Patallok, Akashlok, anywhere. So the concept is hidden in that one. And why should modern medicine persons go there? Modern science technologies should go there. We Ayurvedic are supposed, we are the having this tether. We do hope that persons like you, when come forward with these ideas, the other persons also come and follow you to help you to channelize this information and knowledge written there in our text. So thank you very much, and we will something more at the last, but where the Tapan Kumar ji is now invited for the special comments. Thank you, sir. Thank you. Meena ji, aapne bahut bahut naye ayamon ko cultivate kiya hai. Ye isi tarah se mere ko bhi sochne ka mere guruon ne mujhe bataya tha. Aapne jo बिना स्पेस क्राफ्ट की बात की, तो सूत्रस्थान के पहले अध्याय में जहाँ सब लोग इकट्ठे होके थे और भारद्वाज जी का वो बात, उसमें जो ऋषि लिखे हैं उसमें दो तीन ऋषि ऐसे हैं जो अयोनिज थे, जिसके लिए चक्रपाणी ने लिखा है ये ऋषि अयोनिज होते। अयोनिज का मतलब मनुष्य योनि में नहीं थे, वो पॉसिबली द एयरक्राफ्ट स्पेस क्राफ्ट थे जिसके थ्रू भरद्वाज जी ने मे हैव ट्रैवल टू द अनदर कॉस्मोस टू ट्रांसफर द नॉलेज। त्रिसूत्रम वो उसकी सीली रोम बहुत जल्दी चक्र सदन से इंद्र के पास ले आए थे। लेकिन मेरे पास एक दूसरी इंफॉर्मेशन भी है, सहस्त्राक्ष भवनम अगमत, मीन सहस्त्राक्ष भवन गए तो पीएम मेहता सर कहा करते थे कि ईरान में कहीं एक ऐसा महल है, बिल्डिंग है जो मिट्टी से बना हुआ है और उसमें 1000 खिड़कियां हैं, ऐसा पीएम मेहता कहा करते। तो अगर पॉसिबल, और उनका कहना यही था कि ये सहस्त्राक्ष भवन है, वहां भरद्वाज गए थे ये नॉलेज लेने के लिए और उनके दृष्टि से वो इंद्र का भवन था, ऐसा वो बताते थे। और दूसरी ये टेक्नोलॉजी की उन्होंने बात की, ह्यूमन हाइबरनेशन, ये द्रोणी प्रावेशिक जो है हमारे यहाँ एक बहुत बड़ी
मेटामॉर्फोसिस के लिए टेक्निक आचार्यों ने बताई है वो ह्यूमन हाइबरनेशन की ही है, उसको स्टीफन स्पीलबर्ग ने अपने अवतार नाम की फिल्म नए वाली, वो राजेश खन्ना वाली थी, नए वाली अवतार फिल्म में द्रोणी प्रवेश की को बहुत अच्छी तरह से फिल्म करके बताया है। मैं आप सभी लोगों को उस चीज को, उस फिल्म को अगेन द्रोणी प्रवेश की दृष्टि से देखने के लिए करूंगा। तो वो टेराकोक्ट ह्यूमन हाइबरनेशन या तो क्लिनिकल हाइबरनेशन वो बहुत अच्छी तरह से समझाते। मैंने खुद ने 9 वॉलेंटियर्स पर 2 कैंसर के पेशेंट पर ऐसे हाइबरनेशन के प्रयोग किए थे, सालों हो गए। उसमें मैं अपनी तरीके से क्लिनिकल थेरापेटिक हाइबरनेशन हाइबरनेशन ऐसे कराता था कि उस पेशेंट की बेडरूम को काले रंग से कलर कर देता था और खिड़कियों को भी बंद करा देता था, एसी 3 दिन तक चलाता था और उसमें उस पेशेंट को दाखिल करके सुबह दोपहर और शाम 100-150 ग्राम च्यवनप्राश और ब्रह्म रसायन दोनों की मिक्स करके वो खाना है और थोड़ा बहुत पानी पी, इतना ही 21 दिन तक मैं हाइबरनेट करता था। बिफोर हाइबरनेशन एग्जीक्यूटिव प्रोफाइल कराता था, आफ्टर हाइबरनेशन एग्जीक्यूटिव प्रोफाइल कराता था और 8 दिन वो उस हाइबरनेशन से बाहर निकलने के लिए पहले दिन 2 घंटे बाहर रख के फिर वापस, फिर 4 घंटे बाहर रख के फिर वापस, ऐसा करके 8वें दिन उसको पूरा पूरा बाहर निकालता। ऐसा मैंने ट्रीटमेंट 9 वॉलेंटियर्स और 2 कैंसर के पेशेंट पर किया था और वो एग्जीक्यूटिव प्रोफाइल में जो बिफोर ट्रीटमेंट और आफ्टर ट्रीटमेंट किया था उसमें वो मैंने मेरे अंग्रेज डॉक्टर को दिखाया कि ये ऐसे प्रोग्राम के बाद ये रिजल्ट है, तो उन्होंने देख के मेरे को बताया कि दिस इज अ क्लियर कट केस ऑफ स्टार्वेशन। तो मैं बड़ा असंतुष्ट हो गया, मैं बोला ये क्या बता रहे हैं। लेकिन वो जो पेशेंट्स के अपने अनुभव लिखा है मैंने, तो उसमें से दीर्घमायु, स्मृति, मेधा, आरोग्य, तरुणम, वय, वो सब 70% से ज्यादा उन्होंने नोटिस किया, जिसको उनकी भाषा में वो बोल रहे थे कि मैं कुछ मंत्र ऐसे थे जो बहुत ऊपर से बोलना पड़ता था, वो नहीं बोल सकता था, ये इसके बाद में मेरे से निकले तो वाट सिद्धि उससे हो गई। वो जैसे ही उन्होंने हाइबरनेशन के बाद ऑफिस ज्वाइन की, ड्यूटी रिज्यूम की, तो उनके सभी कलीग्स थे वो बोलते आए हाय क्या बात है, एकदम जवान दिख रहे हो, यंग यंग दिख रहे हो, तुम्हें तो उम्र कम गई। तो ये तरुणम वयः, ऐसे 70% रिजल्ट सिम्टम्स उन्होंने नोट किए हुए लिख के बताए मेरे। लेकिन एग्जीक्यूटिव प्रोफाइल में ये प्रॉब्लम हुआ कि मेरे अंग्रेज डॉक्टर बोले दिस इज अ क्लियर केस ऑफ स्टार्वेशन, आपने पेशेंट को स्टार्व किया। अब इसको कैसे मैं समझूं, अभी तक मुझे समझ में नहीं आया है, इसलिए मैं उसमें फिर उसके बाद ये एग्जीक्यूटिव प्रोफाइल बंद कर दी और मैं आराम से पेशेंट को हाइबरनेट करता हूँ एंड पीपल आर वेरी हैप्पी विथ मी, दे गेट मोर देन 70% रसायन इफेक्ट, दीर्घमायु, स्मृति, मेधा, एक्सेट्रा, बट एटलीस्ट एट नो रिजल्ट एट ऑल इन द एग्जीक्यूटिव प्रोफाइल। बट फॉर्चुनेटली और अनफॉर्चुनेटली वन ऑफ द पेशेंट वो उसका ब्लड ग्रुप चेंज हो गया, पहले ओ पॉजिटिव था, बाद में बी पॉजिटिव आया। तो मैं चौंक गया, मैं बोला ये तो बहुत गलत बात है, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। देन आई मेट द पैथोलॉजिस्ट, तो उसने बोला कि हाँ ये टाइपिंग का मिस्टेक है, लेकिन मेरे लिए ये टाइपिंग मिस्टेक ही होगी ऐसा समझता हूँ। फिर भी अगर संहिता को देखा जाए तो वो तो बड़े चमत्कृति वाले रुद्र दृष्टि और हाथियों का बल
और 100 योजन तक देखने का, ऐसी सब बातें भी बोलते। तो आवाज, आपकी आवाज आनी बंद हो गई है। कहीं कनेक्शन लूज हो गया सर? भाजी आवाज बंद हो गई आपकी जी? तपन सर जी आपकी आवाज नहीं आ रही है। नहीं आ रही। हाँ म्यूट कर, अनम्यूट कीजिए। धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया। दुर्भाग्य से आखिरी कुछ वाक्य हम नहीं सुन पाए। और डॉक्टर मीना जी आप जानिए कि ये हमारे चूंकि चरक के पुरोधा हैं, तो इनको अपनी विचार आपके साथ जोड़ के तुरंत उन्होंने इस चीज को पकड़ा कि आप जिस क्षेत्र की बात कर रही हैं उसको वो कितना वर्क कर चुके हैं। डॉक्टर पवन जी मौजूद है और बहुत सारे हमारे साक्षी मौजूद हैं जो महाकाल की नगरी उज्जैन में बारम्बार गए हैं। आप देखिए वहां पर संदीपन गुरु जी की, जब हम उसमें जाते हैं विद्यालय पाठशाला में, तो वहां पर जो जमीन के नीचे भूमिगत जो गुफाएं हैं उसमें हम लोग काफी नीचे उतरते चलेगा, और जो वहां पर साधनारत तपस्वी साधु संन्यासी नीचे बैठे हैं, एक तो कितना गर्म वहां टेम्परेचर है और उनकी अवस्था का ज्ञान नहीं किया जाता, कितनी उनकी उम्र है। तो वो भी शायद ये जो हाइबरनेशन वाली बात की, वो स्लीप तो नहीं कर रहे हैं, लेकिन उनकी पर्सनालिटी, उनका बॉडी स्टेमिना निश्चित रूप से जन सामान्य जो पृथ्वी पर रहते हैं ऊपर उनसे अलग ही होता होगा। और आपने चर्चा की कि 1000 या 10000 वर्ष तक की उम्र में रह सकता है, चूंकि इस प्रकार की बातें लिखित में है लेकिन साक्ष्य नहीं मिलते, थोड़ा सा इसमें है, लेकिन चूंकि यहाँ पर जी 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 हमारे दूसरे ओवर टू पवन जी, पंजी जोड़ चुके हैं, पंजी जोड़ चुके हैं। अच्छा जी प्रभु आई। हाँ नहीं मैं जरूरत से ज्यादा बोल रहा हूँ। नहीं नहीं हमारे पास हमारे दो वक्ता हैं, आपका आपका विचार उसी कड़ी को आगे बढ़ा के ऐसे आप नहीं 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 हो गए बिटिया ने जो बताया वो तो नहीं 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 वो टाइम ट्रेवल करता है ना, टाइम ट्रेवल जो करता है वो आदमी की उम्र बिल्कुल निरपेक्ष हो जाती है, काल बिल्कुल निरपेक्ष हो जाता है। और उसी को चरक ने सूत्र 25 में ब्रह्मचर्य आयुष्याणाम बताया है, ब्रह्म में विचरण करना। ये अभी तक हम ब्रह्मचर्य को वो सेक्स और सेक्स के अनुपयोग से जोड़ रहे हैं कि सही में मीना जी ने पहली बार आज ब्रह्मचर्य को ब्रह्म में विचरण करना, या तो कॉस्मिक ट्रैवल या टाइम ट्रैवल को इंटरप्रिटेट किया है। और चरक ने बिल्कुल सही फरमाया है कि ब्रह्मचर्य आयुष्याणा, कि अगर आप ब्रह्म में विचरण करते तो आपकी आयु स्टॉप हो जाती। आप मंगल पर जाके आएंगे तो 4 या 5 घंटे ही आपकी आयु बड़ी होगी, लेकिन आप मंगल पर जाके वहां के ऋषि या तो किसी अन्य परग्रह व्यासी को मिलके वापस आएंगे और यहाँ आपकी उम्र 4-5 या घंटे ही बड़ी होगी। इतना वो अनुत्वम च एकत्वम च बहुगुणम मनसस्तितम च, तो वो मन से आपसे प्रार्थना है कि इस बीच के बाद शेयर कर लीजिएगा। जितेंद्र जी आपसे प्रार्थना, नहीं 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 लेकिन मैं जरूर ज्यादा बीच में घुस के अनधिकार चेष्टा तो कर रहा हूँ, लेकिन मेरे बड़े अंदर पड़े हुए आग्रह, रोज ऐसी चेष्टा कीजिएगा। नहीं मीना जी ने छेड़ दिए हैं ऐसे तार कि अब मैं अपने आप को रोक नहीं पा रहा हूँ, लेकिन ये बहुत सटल चीजें हैं जो CCIM या कोर्स या वो अंग्रेजियत की दृष्टि में हम तरक को नहीं मोला पा सकते, लेकिन ये जो फिजिक्स या ये
रैबिट टाइम ट्रेवल, और उसका बहुत अच्छा वर्णन हमारे यहाँ आचार्यों ने या एटलीस्ट चरक ने बताया है, और वो ऐसी बातें करने का मौका कभी मिलता ही नहीं हमें, हमेशा रोल ऑफ वसंत कुसुमाकर इन द हाइपरग्लाइसीमा और ऐसी सब बातों में, ऐसी बिल्कुल रियल थिंग्स की बातें, फिजिक्स की बातें, एस्ट्रोफिजिक्स की बातें कभी मौका ही नहीं मिलता। ये योजक सत्र में ये अंचलेश ने ये जो बनाया है तो मेरे को भी मौका मिला, और मैं भी अभी मेरी संहिता को इस तरह से आप सब सामने करता हूँ। लेकिन ये ह्यूमन हाइब्रिडेशन का ये द्रोणी प्रवेश का मैं आप सबको ये अवतार एक बार मीना जी तो एटलीस्ट देखी लगी, दैट विल बी माय होमवर्क टू हर कि वो देख लीजिए, उसमें एक पैरों से क्या बताएंगे डिसेबल आदमी होता है जो द्रोणी में प्रवेश करता है, उसको बंद करते हैं और तुरंत ही वो अपने दूसरे अवतार में प्रकट होता है, पर वो सब बिल्कुल रसायन पात में लिखा उसी को ही सब आइडेंटिफाई करता है। वो फिल्माइजेशन इतना बढ़िया है स्टीवन स्पीलबर्ग का, आप लोगों से खास विनती है मेरी कि वो फिल्म देख लीजिए। आप लोगों ने मेरे को सुना, मुझे बहुत अच्छा लगा। मीना जी आपका तहे दिल से शुक्रिया, क्योंकि आपने ऐसे सब्जेक्ट को छेड़ा जिसको शायद बहुत कम बार मेरे को मौका मिला है बताने का आज इस प्लेटफॉर्म से। पवन रियली आई एम वेरी मच थैंकफुल फॉर दिस वंडरफुल इवेंट यू हैव मैनेज टुगेदर। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद, जय हो। सर तपन जी ऐसा है ना, ऐसा है आप हमारे IRES की तरफ से चरक शिरोमणि हो चुके हैं, तो ऐसी स्थिति में आपसे आपसे हमेशा अपेक्षा रहेगी कि जब भी जब हमारा भगवान चरक आचार्य महर्षि चरक ने हमको 15 दिन का मौका दे दिया है तो ऐसी नई नई चीजें खुद के सामने आए, और आपके बीच बीच में आशीर्वचन मने दड़बल से ऊपर टिप्पणी और टीका ग्रुप में आते रहे तभी ये आयोजन सफल होगा। तो आप चरक शिरोमणि होके आप आपके पास ये भाई जमाई हमेशा ससुर के घर में शिरोमणि होता है बिल्कुल, तो उस स्थिति में आप कभी भी कहीं भी कहेंगे तो वो इंटरवेंशन नहीं कहलाएगा, वो तो आपका सहयोग कहलाएगा, आपका उदात्त भाव कहलाएगा, और आप काल जयी हो जाइए। फास्ट मुझे बहुत अच्छा लगता है। नहीं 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 आप पवन मेरे लिए आपने शिरोमणि कैसे से बोला था, आप एक साधारण गेस्ट स्पीकर की तरफ से हम लोगों को आशीर्वचन दीजिए, तो कुछ ऐसे छुपी हुई चीजें जो स्पर्श नहीं की गई है तो वो भी आएंगी सामने। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, और मीना जी को पुनः पुनः बहुत बधाई। ओवर टू पवन जी। धन्यवाद धन्यवाद आप लोगों का सर। अभी सीरीज के मुझे एक मिनट, किसके माइक खुले हुए हैं? मैं आपका परिचय कराना चाहता हूं आपके चिर परिचित एक्सपर्ट से। ये ब्राह्मण के रूप में मुझे संकल्प दिला के इस पक्ष के सेलिब्रेशन का, वो अचानक पिक्चर से गायब हो गए थे। ऐसे में संस्कृत के संहिता के विद्वान मेरे भाई श्री रामतीर्थ शर्मा जी को बुलाना चाहता हूँ। उज्जैन में हेड ऑफ द डिपार्टमेंट संहिता एंड सिद्धांत, गवर्नमेंट आयुर्वेदिक कॉलेज धन्वंतरी। एक्चुअली तो मॉडरेटर वही है, क्योंकि संहिता की बारीकियां उनसे हम लोगों को भी सीखना है। तो मैं रामतीर्थ शर्मा जी को आमंत्रित करता हूं। रामतीर्थ जी, अगले स्पीकर के पहले आपका ही, अब स्टेज आपका है, मैं पीछे हूं, आप आगे। ओम विश्वानि देव सवितुर्दुर्गाणि परासुवयत् भद्रम तन्नासु। आज के इस तद्विद्य संभाषा में चरक शिरोमणि परम आदरणीय परम श्रद्धे आचार्य श्री तपन कुमार जी, हमारे सबके मार्गदर्शक वैद्य प्रेम शंकर जी पांडे साहब, आदरणीय अग्निहोत्री जी, हमारी बड़ी बहन मार्गदर्शिका आदरणीय डॉक्टर मीना जी, और इस पूरे कार्यक्रम के आयोजक संचालक साक्षात कृष्ण की तरह इस पूरे परिदृश्य को चलाने वाले हमारे बड़े भाई आदरणीय डॉक्टर पवन शर्मा सर, आज के दूसरे वक्ता मेरे छोटे भाई डॉक्टर जितेंद्र जी, डॉक्टर राजन जी, आदरणीय डॉक्टर मीना आहूजा मैम, गुरुकुल हरिद्वार से हैं शायद आप, अभी मेरा विजिट था गुरुकुल में एनसीआईएसएम का,
तो शायद नीना जी मिली थी रसशास्त्र में बराबर, डॉक्टर श्वेता जी, डॉक्टर प्रत्यदत्ता जी, डॉक्टर राधिका वगैरह सारे विद्यार्थी भी हमारे कुछ इसमें। तो महर्षि चरक की बात आती है तो खैर आदरणीय तपन कुमार जी तो हैं ही, और मैं बिना किसी भूमिका के, बिना किसी प्रस्तावना के एक ऐसे विद्वान को आपके समक्ष लाना चाहता हूँ। हैं तो वो मेरे शिष्यवत, परंतु अभी वो मेरे सहकर्मी हैं, मेरे महाविद्यालय में, मेरे विभाग में मेरे साथ ऐसे बहुत विद्वान हैं, बहुत अच्छे वक्ता हैं, आदरणीय वैद्य जितेंद्र जैन। आप दर्शन संहिता, सिद्धांत, चिकित्सा बहुत अच्छे वक्ता हैं, बहुत अच्छे दर्शन के आचार्य भी हैं, संहिता के भी तज्ञ हैं, चिकित्सा में भी तज्ञ हैं, पंचकर्म के भी बड़े तज्ञ आप वैद्य हैं, और बहुत ही अच्छे समाज सेवी भी हैं, बहुत अच्छे कार्यकर्ता भी हैं, वॉलंटियर भी हैं, और मेरे बहुत अच्छे छोटे भाई भी हैं। और ऐसे विद्वान को मैं आपके समक्ष पहली बार किसी बड़े मंच पर लाना चाहता हूँ, आप सबका आशीर्वाद मिलेगा तो ये जो छोटा पुष्प है, ये निश्चित रूप से ये छोटा जो पौधा है ये संहिता के वट वृक्ष के रूप में भविष्य में डेवलप होगा, और आने वाली पीढ़ियों को संहिता के ज्ञान से अपना अभिसिंचन और अपना आश्रय देता रहेगा, जिससे आने वाली पीढ़ियां आयुर्वेद के प्रति अपने उदात्त भाव और श्रद्धा के साथ चिकित्सा के माध्यम से जनसामान्य पूरे देश और विश्व के लोगों को आयुर्वेद चिकित्सा के माध्यम से अमृत रूपी पान कराती रहेंगी, ऐसा मेरा दृढ़ विश्वास है। ऐसे मेरे प्रिय आदरणीय डॉक्टर जितेंद्र जैन जी को मैं आमंत्रित करता हूँ, और पवन सर से निवेदन करता हूँ कि मैंने उनको एक पीडीएफ फाइल उनकी आज एक भेजी है जिसमें उनका प्रेजेंटेशन है, उनको थोड़ा सा कुछ ट्रबल आ रहा है टेक्निकली जितेंद्र सर को उसको शेयर करने में, तो यदि पवन सर उसको शेयर कर दें अपनी वॉल से उस पीडीएफ को, और जितेंद्र सर अपना ऑडियंस रखें, अपना व्याख्यान रखें चालू, तो उससे वक्ताओं को श्रोताओं के बात तक, श्रोताओं तक बात पहुंचाने में सरलता रहेगी, ऐसा मेरा निवेदन है। डॉक्टर जितेंद्र जैन सर आपका स्वागत है, जोरदार तालियों से अभिनंदन वंदन स्वागत, डॉक्टर जितेंद्र जैन सर स्वागत। हाँ आपने शेयर कर दिया सर, जितेंद्र जोड़ रहे हैं क्या डॉक्टर जितेंद्र? हाँ है क्या वो? हाँ सर सुन पा रहे हैं सर, आवाज आ रही है? हाँ जितेंद्र जी आ चुके हैं। जितेंद्र आपका वो और चालू कर लीजिए एक बार, क्या कहते हैं अपना वीडियो। ओके सर, वीडियो से क्या भाव प्रवणता ज्यादा अच्छी रहती है। जी जी करिए श्री गणेश करिए जितेंद्र सर। क्या प्रॉब्लम आ रही है? आप मोबाइल से ही कर लीजिए जितेंद्र सर, यदि दिक्कत आ रही है लैपटॉप से तो। मैंने शेयर किया हुआ क्या? हाँ आपका तो शेयर दिख रहा है, भगवान धन्वंतरी भी आ रहा है। हाँ लेकिन जितेंद्र सर कहाँ चले गए? मैं फोन सर। हाँ आवाज आ रही है लेकिन धीमी आ रही। हेलो डॉक्टर जितेंद्र सर शायद आ चुके हैं, आदरणीय सीपी शर्मा सर भी हमारे बीच में हैं, आप रतलाम पंडित शिव शक्तिलाल शर्मा आयुर्वेद महाविद्यालय के डायरेक्टर हैं और मध्य प्रदेश शासन आयुष विभाग के आप ज्वाइंट डायरेक्टर सेवानिवृत्त हुए हैं, संहिता के और सिद्धांत के और शरीर क्रिया के आप बड़े विद्वान हैं, मैं हृदय के अंतस्थल से उनका स्वागत करता हूँ।
वंदन करता हूँ। हाँ जितेंद्र सर चालू करिए, थोड़ा लाइट में आइए, आपका चेहरा। हाँ, पीपीटी सर मैं स्वयं लैपटॉप से शेयर करना चाहूंगा सर। अरे वाह, ठीक है, अच्छा लग रहा है, अच्छा लग रहा है। लेकिन फिर आप मोबाइल पर आ जाइएगा, ना? हाँ सर। आ गया, आ गया। अब आप अपनी फाइल उठा लीजिए। जी सर। गुड मॉर्निंग। ठीक है, वेरी गुड। जय हो भगवान धन्वंतरी। आ गए। हर्षित चरक भी आ गए। करे शुरू करे जितेंद्र सर, है ना? आदरणीय उपस्थित समस्त गुरुवर, उपस्थित चरक शिरोमणि वैद्य आचार्य गुरुवर तपन सर, वैद्य गुरुवर विभाग के विभागाध्यक्ष उज्जैन डॉक्टर रामजी शर्मा सर, आपके आपके रूम में दो डिवाइस हैं, एक को म्यूट कीजिए। ठीक सर। ठीक हाँ सर, आप बराबर है सर। यस यस, नाउ इट्स क्लियर। हाँ सर, सर आवाज आ रहा है सर? अब जी हाँ। तो इस तद्वित समासा में उपस्थित मेरे साथी आज के वक्ता डॉक्टर मीना मैडम, उपस्थित समस्त श्रोतागण, आज हम सभी चरक जयंती के इस पाच्छिक पर्व को मनाने के लिए यहाँ पर एकत्रित हुए हैं और उसी चरण क्रिया में उपस्थित आज के इस प्रोग्राम के कोऑर्डिनेटर आदरणीय आईआरएस संस्थान से वैद्य पवन कुमार शर्मा सर, जिन्होंने आज मुझे मौका दिया अष्टाहार विधि विशेषायतन पर बोलने के लिए। रागा तिरोगा सेजा समूला एना सुसर्वे जगतो पिपास्ता तमेक वेद्यम सिरसा नमामि वेद्य आगम ज्ञानश्च कुता महाती। आयुर्वेद में जहाँ आचार्यों ने आहार का वर्णन किया है और आहार के वर्णन के साथ में आहार विधि के बारे में भी व्यक्तित्व दिया है, आज संपूर्ण विश्व और मानव समाज पाश्चात्य सभ्यता के कारण पूरे विश्व की जीवन शैली पूर्णतः परिवर्तित हो गई है। आज व्यक्ति अधिक से अधिक धन प्राप्ति की ओर अग्रसर है, जबकि आचार्यों के काल में मानव का उद्देश्य स्वस्थ रहकर जीवन का निर्वाह करना और पुरुषार्थ की प्राप्ति करना ही था। इस संबंध में आचार्यों ने निर्देश भी दिया कि सर्वमन्यम प्रत्यच्य शरीरम अनुपालित
तद भावे ही भावा नाम सर्व अभावा शरीर नाम। सभी कष्ट छोड़ करके हमें शरीर का पालन करना चाहिए। आयुर्वेद का विज्ञान स्वस्थ स्वास्थ्य रचनम आतुरस्य विकार प्रशमनम की भावना से है। आयुर्वेद न केवल स्वस्थ के स्वास्थ्य की रक्षा करता है, दीर्घायु के निर्माण के लिए आयुर्वेद है और रोगी के रोग को मुक्त करने के लिए आयुर्वेद का विज्ञान है। विज्ञानम औषधि नाम आयुर्वेदो अमृता नाम। इसलिए आयुर्वेद को जो है अमृत में ज्ञान वेद कहा गया है। आचार्य चरक की चरक संहिता में आहार का विशद वर्ण हमें प्राप्त होता है। त्रि उपस्तंभ के रूप में आचार्य ने आहार का वर्णन किया है। वहां पर आचार्य चरक बोलते हैं कि त्रि उपस्तंभा इति आहारा स्वप्नो ब्रह्मचर्य इति। इन तीन उपस्तंभों के युक्तिपूर्वक पालन से शरीर के बल वर्ण का पोषण होकर शरीर की वृद्धि होती है। आचार्य ने आहार को प्राणधारियों का कम अस्मिन अर्थे इस पंचभौतिक शरीर का निर्माण हो चाहे वो वृद्धि हो विकास हो वह पंचभौतिक आहार से ही संभव होता है। आचार्य कश्यप ने तो आहार को महाविषक बोला है, महावैसज्य बोला है। सभी प्रकार के औषधियों से भी श्रेष्ठ यदि है तो वो आहार है। आहार न केवल हमारा पालन पोषण और पीड़न करता है बल्कि आहार ही हमारा औषधि भी है। आचार्य चरक का ये कहना है कि आहार संभवम वस्तु रोगाश आहार संभवा। आयुर्वेद में चाहे वो शरीर हो चाहे वो रोग हो दोनों ही आहार से संभव माने गए हैं। यदि हम आहार का पथ्यापथ्य विचार करके उचित विधि के अनुसार सेवन करते हैं तो वह स्वास्थ्य वर्धक होता है, अन्यथा है व्याधि जनक भी होता है। लेकिन आयुर्वेद में आहार के साथ आर विधि विधान का भी वर्णन किया है और आर विधि विधान आज का जो विषय है अष्टाहार विधि विशेषता इन प्रेजेंट सिनेरियो जिसके संदर्भ में ये विषय आता है कि अष्ट से तात्पर्य आठ, विधि से तात्पर्य विधि और विधान, विशेषायतन से तात्पर्य है उसके हितकर और अहितकर क्या प्रभाव होते हैं, आयतन से तात्पर्य है कि इस प्रकार के आहार का उचित पूर्वक यदि आहार को ग्रहण किया जाता है हितकर प्रभाव उत्पन्न करता है और अहितकर विधि के द्वारा यदि आहार का ग्रहण करेंगे तो वह हमारे शरीर पर भी अहितकर प्रभाव उत्पन्न करता है। संपूर्ण प्रकार के सिद्धांतों में चाहे वो स्वास्थ्य की संरक्षण कर चाहे वो हमारे रोगी के रोग को दूर करने के लिए। बहुत सारी व्याधियों को चाहे हम कोरोनरी हार्ट डिसीज हो चाहे वो हाइपरलिपिडीमिया हो गुल्म रोग हो प्रमेह रोग हो कुष्ठ रोग हो इनको आहार को आहार विधि विधान का पालन करने से इनके रोग की वृद्धि में बल्कि रोग को समन करने में भी हम सक्षम हो सकते हैं। आहार विधि विशेषायतन के बारे में आचार्य चरक का कहना है तत्र खल्व मन अष्टाहार विधि विशेषायतन भवन्ति तत्त्वता प्रकृति करण संयोग राशि देश काल उपयोग संस्था उपयुक्तता अष्टमानी भवन्ति। अष्टाहार विधि विशेषायतन के साथ आचार्य चरक ने जहां अष्टाहार विधि विशेषायतन का वर्णन किया है वहीं पर आचार्य अष्टांग हृदय काने शब्दविद आहार कल्पना का वर्णन किया है जबकि आचार्य शुश्रुत ने द्वादश आसन प्रविचारणा का वर्णन किया है। आचार्य चरक ने दिनचर्या ऋतुचर्या हो विरुद्ध आहार की संकल्पना हो चाहे वो पथ और अपथ आहार की वर्णन हो आहार का
महत्व बढ़ जाता है। अष्टार विधि विशेषायतन में सर्वप्रथम प्रकृति आता है और प्रकृति का के संदर्भ में आचार्य चरक कहते हैं कि तत्र प्रकृति उचित स्वभाव हो या जो द्रव्य है, जो द्रव्य है, जो औषध है, सा पुनर आहार औषध द्रव्यणाम, जो आहार और औषध द्रव्यों का जो स्वभाव होता है उसे प्रकृति कहते हैं। स्वाभाविक गुण जो गुरुवादी गुण योगा, जो गुरुवादी गुण है, चाहे वो गुरु हो, लघु हो, स्निग्ध हो, रुच्छ हो, ये सभी आहार और औषध द्रव्यों में रहने वाले स्वाभाविक गुण होते हैं। आहार और औषध द्रव्यों के जो स्वाभाविक गुण हैं, उन्हें द्रव्य की प्रकृति कहा गया है। जैसे उड़द की दाल गुरु होती है, मूंग की दाल लघु होती है, मृग का मांस लघु होता है, सूअर का मांस गुरु होता है। यहाँ पर गुरु और लघु ये दो उदाहरण द्रव्य की प्रकृति के संदर्भ में आते हैं। लेकिन अष्टाहार विधि विशेषायतों में समस्त प्रकृति पर विचार करना इसलिए भी महत्वपूर्ण हो जाता है क्योंकि जब आयुर्वेद में हम चिकित्सा करने के लिए जाते हैं तो वहां पर दो प्रकार की चिकित्सा का समावेश देखा जाता है, चाहे वो संतर्पण चिकित्सा हो, चाहे वो अपतर्पण हो, जिसे हम ब्रंगण और लंगन चिकित्सा भी कहते हैं। आचार्य चरक कहते हैं कि सततम व्याधिताव एताव अति स्थूल कृषव नरो सततम चा उपचे हुई कर्षण विंगरणे अपि। अति स्थूल और अतिक्रस दोनों ही व्यक्ति रोगग्रस्त होते हैं और इसकी चिकित्सा हमें कर्षण और व्रंगण के द्वारा करना चाहिए। अति स्थूल व्यक्तियों के लिए आचार्य चरक ने कहा है प्रकृति के संदर्भ सिद्धांत से कि अति स्थूल व्यक्तियों के लिए आपको गुरु और अपतर्पण कारक आहार का सेवन करवाना है, जबकि अपतर्पणों की चिकित्सा में आपको लघु और संतर्पण कारक द्रव्य देना है। करण अष्टार विधि विशेषायतन में दूसरा आयतन होता है करण। करणम पुनः स्वाभाविका नाम द्रव्याणाम अभि संस्कार संस्कारो ही गुणांतरा धानम उचित। स्वाभाविक गुड़ से युक्त द्रव्यों में जो संस्कार किया जाता है उसे हम करण कहते हैं। संस्कार को प्रवासित करते हुए आचार्य चरक ने कहा है कि संस्कारो ही गुणांतर धानम उचित, कि द्रव्यगत गुणों में जो परिवर्तन लाने वाला होता है उसे संस्कार कहते हैं। द्रव्यों के गुणों में के द्वारा परिवर्तन लाए जाए ऐसे संस्कार के अंतर्गत ती गुणास्तो अग्नि सन्निकट से सोच मंथन दीश काल भावना वासन आदि भी काल प्रकर्ष भाजना दिविश्च ध्यन्ते। आचार्य चरक का ही कहना है कि द्रव्यगत गुणों में जो परिवर्तन होता है वह ना केवल अग्नि संयोग से, जल से, सोच से, मंथन देश काल भावना वासन काल प्रकर्ष और विभिन्न पात्रों में रखे रहने से द्रव्य के गुण में परिवर्तन होता है। यहाँ करण को क्रियते इति करणम अर्थ में ग्रहण किया जाता है कि द्रव्य का जब जल से संयोग कराया जाता है तो उसके गुण में परिवर्तन होता है। आयुर्वेद में अनेक प्रकार की औषधियों को हम जल के संस्कार से गुणांतर धारण करते हैं। पंचविध कषाय कल्पनाओं में जैसे क्वाथ हुआ, फंट हुआ, हिम हुआ, आसब हुआ, अरिष्ट हुआ, इनका जल के संयोग से ही निर्मित होती हैं। जल के कारण द्रव्य के गुणों में परिवर्तन होता है। कठिन और खर गुण वाले द्रव्यों का संयोग जब जल से होता है तो उसकी खड़ता और कठिनता गुण कम हो जाती है तथा मृदु आदि गुणों का आधान होता है। अग्नि के संयोग से आचार्य चरक ने संस्कार के अंतर बोला है कि अग्नि के संयोग से भी गुणों में परिवर्तन होता है। जैसे कि धान का लावा जो बनाया जाता है वो लघु होता है, जबकि धान का चावल जो होता है वो गुरु होता है। आहार द्रव्य को शरीर के अनुकूल एवं सुपाच्य बनाने के लिए अग्नि के संयोग किया जाता है। सोच आता है, सोच का तात्पर्य है शुद्धता। सोच से भी द्रव्य के गुणों में परिवर्तन किया जाता है। जिस प्रकार बिना धुले हुए चावल जब बनाए जाते हैं उसका उदन होता है तो वह गुरु होता है, जबकि सोच से संस्कारित चावल का उदन लघु होता है। वर्तमान के संदर्भ में जबकि दुनिया भागदौड़ की जिंदगी जी रही है
वहां पर कुकर से जो है आपको चावल पकाया जाता है, दाल आदि को पकाने का कार्य होता है। तो जब प्रेशर कुकर के अंदर जब हम उसको बॉक्स को कंप्लीट करते हैं तो वहां पर जो बनने वाला जो द्रव्य होगा, चाहे वो चावल हो या दाल हो, ये हमेशा गुरु ही होते हैं। विष की औषधियों को हम चिकित्सा में प्रयोग करने के लिए उनका शोधन किया जाता है। सोच गुड़ जो है वह शोधन के लिए भी उपयोग करते हैं, जिससे कि उनकी विषाक्त गुणों में परिवर्तन हो जाता है। रस औषधियों के निर्माण क्रम में प्रथम संस्कार जो है वो सोच या शोधन ही होता है। मंथन से तात्पर्य है यहाँ पर मथना कि जिस प्रकार से सांद्रादि द्रव्यों की सांद्रता कम करके गुणों में परिवर्तन किया जाता है। जैसे कि दही जो होता है वो शोध का उत्पादक है, जबकि दही को जब घृत के साथ मंथन किया जाता है तो वह शोध नाशक होता है। देश के अनुसार भी द्रव्यों के गुणों में परिवर्तन होता है। देश जंगल अनुप साधारण भेद से अलग अलग होते हैं। ऐसे काल के अनुसार भी द्रव्य के गुणों में परिवर्तन होता है। नया चावल जो होता है वो आपका गुरु होता है, जबकि पुराना चावल जो होता है वो आपका लघु होता है। चाहे वो आयुर्वेद के संदर्भ में आसव अरिष्ट जितनी भी कल्पनाएं हैं उनमें काल के अनुसार ही गुणों का आदान होता है। एक वर्ष पुराना घी जो होता है वह उग्र गंधी होता है और उग्र गंध होने से वह उन्माद रोग में लाभ होता है। तो आचार्य चरक ने संस्कार के अंतर्गत सोच मंथन देश काल अग्नि सन्निकर्ष भावना का भी वर्णन किया है कि जिस प्रकार से द्रव्यों के गुणों में परिवर्तन भावना से भी आता है कि विषयुक्त द्रव्य यदि सामान्यतः प्रयोग किया जाए तो वह शरीर में टॉक्सिसिटी डेवलप करता है, जबकि विषयुक्त द्रव्य को जब गोमूत्र आदि में भावना दी जाती है, 3 दिन तक भावना दी जाती है, 7 दिन तक भावना दी जाती है, तो वह विष द्रव्य की मारक शक्ति समाप्त होकर उसके अंदर औषधीय गुण की आ जाता है। काल के उपकर्ष से कालांतर में गुण परिवर्तन होता है। भाजन, भाजन का अर्थ है पात्र। यदि कांसे के पात्र में 10 दिनों तक घृत रख दिया जाता है तो वह घृत के गुण विष सदृश हो जाते हैं। उसी प्रकार त्रिफला के कल को हम प्रथमतः लोह के पात्र में लेप कर दिया जाए, उसका उपयोग किया जाता है तो रसायन की तरह कार्य करता है। तो यहाँ पर अष्टार विधि विशेष आयतन का एक विशिष्ट व मुख्य आयतन जो है वह आपका संस्कार होता है। तृतीय जो आयतन है वह संयोग होता है। संयोग से संयोग पुनर्द्वैर बहुनाम व द्रव्यनाम संहिति भावा स विशेष मारब्ते यम पुनर् एक सो द्रव्यनाम आरभंते तत्ता मधु सर्पिसो मधु मतस्य पैसाम च संयोग। संयोग से अर्थ है दो या दो से अधिक द्रव्यों का संयोग। जब दो या दो से अधिक द्रव्यों का जो संयोग होता है वो संहिति भाव होता है। संहिति भाव होने पर जो द्रव्य के मूलतः गुण होते हैं वह संयोग से वह एक विशेष प्रकार के कार्य करते हैं। जैसे कि संयुक्त द्रव्यों के जो गुण होते हैं उसके वह स्वयं जो पृथक रूप से गुण हैं वे उससे पृथक गुणों के द्वारा वह अपना प्रभाव डालते हैं। जैसे मधु और घृत का संयोग जो होता है वह पृथक पृथक हमारे शरीर को पोषण और पीड़न करने वाला होता है, जबकि मछली और दूध का संयोग जो होता है वह विस्तुल्य होता है, तो यह कुष्ठ का उत्पादक होता है। अगला जो आयतन है वह है राशि। राशि का तात्पर्य है आहार की मात्रा से है। राशिस्तु सर्वग्रह और परिग्रह, ये दो भेद आचार्य चरक ने कहे हैं। सर्वग्रह से तात्पर्य है कि सभी आहार द्रव्यों को एक पिंड रूप में प्रमाणतः ग्रहण किया जाना, वह सर्वग्रह राशि कही जाती है। जबकि परिग्रह राशि से तात्पर्य है
पृथक पृथक रूपेण आहार द्रव्यों की मात्रा। यदि किसी व्यक्ति के का आहार द्रव्य की मात्रा 400 ग्राम है तो उसकी वह सर्वग्रह राशि है, और 400 ग्राम के अंदर वह चावल दाल यदि कुछ मिठाई लेता है, हलवा लेता है, पिंड द्रव्य लेता है, तो वह उसकी जो है वह परग्रह राशि होती है। देश आहार के आयतनों में देश का भी उल्लेख किया जाता है। देश है पुनः स्थानम तत्र द्रव्याणाम उत्पत्ति प्रचारो देश सात्मा सा चष्टे। देश हम स्थान को कहते हैं। द्रव्यों की उत्पत्ति और उसका प्रचार देश सात्मा को बतलाने वाला होता है। अष्टाहार विधि विशेषायतन में देश से तात्पर्य है कि जहां जो आहार द्रव्य सेवन किया जा रहा है वह देश कैसा है, जिस आहार विशेष का हम सेवन किया जा रहा है वह किस देश में उत्पन्न हुआ है, आहार विशेष के सेवन करने का प्रचलन किस देश में है, ऐसा हमें विचार करना चाहिए। देश के संदर्भ में आचार्य चरक ने जांगल अनुप और साधारण वेद से दो प्रकार के देशों का वर्णन किया है। तीन प्रकार के देशों का वर्णन किया है। जिस देश में जो विशेष आहार प्रचलन होता है उस आहार विशेष का प्रयोग अन्य देश के लिए साथ में हो तभी हमें उस आहार का ग्रहण करना चाहिए। जो आहार विशेष जंगल देश में उत्पन्न होता है वो है यदि अनूप देश के व्यक्तियों के लिए असात्म होता है। चरक संहिता में अध्याय नंबर 27 के अंदर इस संदर्भ में आता है कि जिस देश का जो प्राणी होता है उस देश के लिए औषधि और आहार उसके अनुकूल होती है। जिस देश में प्राय से जिन व्याधियों की उत्पत्ति होती है उस व्याधि विशेष की औषधि भी वहीं उत्पन्न होती है। हिमालय क्षेत्र में निवास करने वाले जो व्यक्ति होते हैं उनके लिए उष्ण आहार जो होता है वह सात्म होता है, जबकि एक व्यक्ति विशेष जो कि राजस्थान के जंगल क्षेत्र में उत्पन्न है उनको आपको घृत आदि इष्ट द्रव्य का। परंतु वही व्यक्ति यदि अनूप देश में रहने लगे तो उस आहार में स्नेह की मात्रा पूर्वत होती है, या तो वह व्यक्ति स्थूलकाय हो या फिर उसके अंदर जो है स्नेह व्याप्त हो जाता है। अतः देश का विचार करना भी बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि हम आहार के बारे में तो पता होता है लेकिन आहार विधि विशेष आयतन जन सामान्य के पता नहीं होता है। तो अगला जो आयतन है वो है हमारा काल। कालो ही नित्य आवस्तकश तत्र आवस्तको बेकारम अपेक्षते नित्यकस्तु ऋतु सात्म अपेक्षा। काल आहार के विशेष आयतनों में काल का वर्णन किया है। काल दो प्रकार का होता है, जो कि नित्यक और आवस्तक होता है। नित्यक से तात्पर्य है जो ऋतु सात्म की अपेक्षा रखता है, जबकि आवस्तक से तात्पर्य जो विकार की अपेक्षा रखता है। रोगी जिस ऋतु में अग्नि प्रबल होती है जैसे कि हेमंत ऋतु में, उस समय आहार द्रव्य की मात्रा गुरु द्रव्य का सेवन करना चाहिए, क्योंकि व्यवहार शरीर के लिए सात्विक होता है। उसी प्रकार जब आदान काल होता है तो हमें शरीर के जरियांश का शोषण होने लगता है, अतः उस समय हमें द्रव्याहार जैसे कि जलयुक्त साग और फल आदि सात्विक होते हैं। इसी प्रकार अन्य ऋतु के अनुसार भी हमें आहार द्रव्य का सेवन करना चाहिए। आचार्य ने आवस्थिक के संदर्भ में विकारम अपेक्षते का वर्णन किया है कि जैसे ज्वर में रक्तसाली और षष्ठकसाली प्रशस्त कहा गया है वह आवस्थिक काल के अनुसार ही कहा गया है। ज्वर मुक्ति के बाद वह व्यक्ति यदि विशेष किसी विशेष प्रकार का आहार ले सकता है, परंतु ज्वर की अवस्था में तो उसको रक्तसाली ही सेवन प्रशस्त होता है। गुल्म रोग में आचार्य चरक ने आलू व मधुर फलों के सेवन का निर्देश निषेध किया गया है। गुल्म रोग से मुक्त हो जाने के पश्चात लेकिन वही आलू और मधुर फल उसके लिए व्यक्ति विशेष के लिए गुल्म रोग के अंदर सेवन कर सकता है। ऐसे ही उपयोग संस्था का वर्णन आचार्य चरक ने किया है। उपयोग संस्था तो उपयोग नियम सा जीड़ लक्षण
अपेक्षा उपयोग संस्था से तात्पर्य है आहार भोजन ग्रहण करने का नियम, आहार ग्रहण करने का नियम। उपयोग संस्था विशिष्ट रूप से आहार के जीर्ण लक्षण की अपेक्षा करती है। पूर्व में लिए गए आहार का जब तक सम्यक रूपेण पाचन ना हो जाए तब तक द्वितीय आहार काल के अनुसार आहार का ग्रहण नहीं करना चाहिए। यहाँ पर आचार्य चरक ने जीर्ण आहार के लक्षण के कुछ लक्षण बताए हैं, जैसे कि उद्गार, शुद्धि, उत्साह, बेगुत, सर्गो, इतोचिता, लघुता, छुत, पिपासा चा जीर्ण आहारस्य लक्षणम्। उद्गार, शुद्धि, उत्साह का होना, शारीरिक वेगों को इतेचुत रूप में प्रवृत्ति होना, शरीर में लघुता, बराबर से भूख लगना, प्यास लगना, ये पचे हुए हार के लक्षण है। अष्टार विधि विशेषायतों में अंतिम आयतन होता है उपयोग उपयुक्ता द्रव्य का सेवन करने वाले व्यक्ति को हम उपयुक्ता कहते हैं। उपयुक्ता का विचार करने में भोग सात्म और शरीर सात्म का हेतु है। भोग सात्म से तात्पर्य है कि जो स्वयं आहार द्रव्यों का सेवन करे और सेवन करने के पश्चात जो उस पार्टिकुलर व्यक्ति के लिए जो सुखानुबंधी होता है उसे हम सात्म कहते हैं। लगातार सेवन करने पर जो शरीर को उपसेते उसे हम सात्म कहते हैं। जो आहार सेवन से सुख कर परिणाम करता है उसे हम सात्म कहा जाता है। सात्म के संदर्भ में आचार्य बोलते हैं कि देशा नाम चा आम्या नाम चा विपरीतम गुड़े गुड़ा। देश व विभिन्न व्याधियों के गुणों से विपरीत गुण वाले आहार की विहार की हमें चेष्टा करना चाहिए, क्योंकि वह उस देश व रोग के लिए सात्म होते हैं। विपरीत गुणास्तेषां स्वस्थ वृत्ति विदिर्हिता सम सर्व रसम सात्वम सम धातु प्रसस्यते। वातादि प्रकृति वाले व्यक्ति हो उन्हें भी स्वस्थ व्रत की विधि के अनुसार नियम पालन करने के लिए विपरीत गुण वाले द्रव्यों का सेवन करना चाहिए। अष्टाहार विधि विशेषायतन के संदर्भ में आचार्य चरक का ये स्पष्ट कथन है कि एसाम विशेषा सो असोफला परस्परोपकारा भवंती। ये अष्टाहार विधि विशेषायतन जो होते हैं वह एक दूसरे पर उपकार करने वाले होते हैं। हमें ऐसे आहार का उपयोग करना है कि तच्च नित्यम प्रयुज्य स्वास्थ्यम इनानुवर्तते। अचातानाम विकाराणाम अनुत्पत्ति करम चायत। ऐसे आहार द्रव्यों का निरंतर सेवन करना जो स्वास्थ्य का अनुवर्तन करे तथा जो रोग उत्पन्न नहीं हुए उनकी भी उत्पत्ति ना हो। आचार्य चरक ने अष्टार विधि विशेषायतन का वर्णन किया है और आचार्य चरक ने स्पष्ट रूपेण कहा है कि जो अष्टार विधि विशेषायतन के अनुसार जो हार होता है वह शुभ और असुफल की प्राप्ति उसे होती है। ये एक दूसरे से संबंधित होते हैं, चाहे वो द्रव्य की प्रकृति वह देश और काल की अपेक्षा करती है। आचार्य चरक का चरक सूत्र स्थान में कथन आता है, इतहार एव उपयोगा एक एव पुरुष वृद्धि करो भवति ऐतकर आहार उपयोगः पुनर्व्याधिर निमित्तम इति। हितकर आहार पुरुष की वृद्धि करता है जबकि अहितकर आहार रोग वृद्धि का कारक होता है। अतः हमें यह विचार करना चाहिए कि अष्टार विधि विशेषायतन जन सामान्य में कितना महत्वपूर्ण में उपयोगी है, चाहे वो स्वस्थ की अवस्था हो, चाहे रोगी की अवस्था हो, चाहे भस्मक रोग में जहां पर हमें गुरु द्रव्य देना है लेकिन जहां पर मंदाग्नि हो वहां पर हमें लघु द्रव्य का सेवन करवाना है, चाहे चावल के संदर्भ में हो, चावल की विभिन्न कल्पनाओं का वर्णन हो, मांड हो, प्या हो, बिलेपी हो, ओदन हो, संस्कार के द्वारा ही उसमें गुण में परिवर्तन आता है। चाहे वो ज्वर में जल देना हो, अग्नि के अनुसार हमें आहार की मात्रा ग्रहण करना चाहिए। आहार मात्रा पुनर् अग्निवल अपेक्षणी।
यदि प्रवर अग्नि है तो आहार की उत्तम मात्रा, मध्यम अग्नि है तो मध्यम मात्रा, और मंदाग्नि है तो हमें अवर मात्रा का ग्रहण करना है। इस प्रकार से हमें आहार विधि विशेषायतन का पालन करते हुए यदि हम आहार का ग्रहण करते हैं तो निश्चित रूप से जो हमारा वह आहार होता है स्वास्थ्य का अनुवर्तन करता है और हमें कभी भी अग्नि विकार जन्य व्याधियां उत्पन्न नहीं होती। क्योंकि यदि अजीर्ण अवस्था में आहार का सेवन करेंगे तो आपातकालीन स्थिति और व्याधियां उत्पन्न होती हैं और हमारे शरीर की धातुओं का क्षय होने लगता है। अतः ये आवश्यक है कि एक उपयुक्ता को अष्टाहार विधि विशेषण का पालन करते हुए आहार का ग्रहण करना चाहिए। बहुत बहुत धन्यवाद सर, आपने ये मौका दिया अपनी बात रखने का। सभी आईजी बहुत अच्छे, बहुत ही सारगर्भित शब्दों में आपने वर्णन किया, बधाई। अग्निहोत्री जी, फिर रामतीर्थ जी। नमस्कार, धन्यवाद भवन शर्मा जी। वैसे तो हमारे प्रिय प्रोफेसर रामतीर्थ जी कनेक्शन देख रहे हैं, लेकिन जो क्षेत्र इन्होंने जैन साहब ने चुना है विशेष रूप से आहार विधि विशेष आयतन के क्रम में, तो ये बिल्कुल तथ्य है कि चूंकि आहारा संभव वस्तु, यानी हमारा स्वस्थ शरीर तभी तक स्वस्थ बना रहेगा जब हम आहार को अपने शरीर की आवश्यकता के अनुसार, समय के अनुसार, ऋतु के अनुसार, बलाबल के अनुसार, पाचन क्रिया और अग्नि की उपस्थिति के अनुसार ग्रहण करेंगे। कई सारी कंडीशन जो लगाई, विशेष रूप से जब हम अष्टौ आहार विद विशेष आयतनान की बात करते हैं तो उस श्लोक से आचार्य चरक की उस बात से पूरी मंशा उनकी समझ में नहीं आती है। जब उसमें चक्रपाणी जी की टीका देखते हैं तो चीजें ऐसा खुलती हैं। वहां उन्होंने कहा विधि विधानो प्रकारो चा हितत्वम हितत्वम अहितत्वम च तेषाम हितत्वम अहितत्वम पथ्या पथ्यानि च आयतनानि विशेषानि च। तो वहां प्रचियां खुलती हैं जो इन्होंने स्पर्श किया है। तो पथ्या पथत्व और हितत्व अहितत्व की जो चर्चा चक्रपाणी जी ने इसी श्लोक के संदर्भ में दी, उससे सारी बातें क्लियर हो गई। अभी चर्चा में विषय लाया जाएगा, आपके धन्यवाद करने के साथ साथ हमारे टीम में यहाँ पर आज डॉक्टर धनंजय श्रीवास्तव जुड़े हुए हैं, और जो आपने काल और देश की बात कही है उसके क्रम में, चूंकि वो देश विदेश घूमते रहते हैं, वहां के जनमानस को कौन सा आहार किस मात्रा में कब कैसे ग्रहण करना चाहिए, उसमें उनके आज के अष्टौ आहार विधि विशेष आयतनानी पर हम विचार लेंगे, क्योंकि उनकी एमडी की थीसिस भी अष्टौ आहार विधि विशेष आयतनानी पर ही है हमारे लोगों के निर्देशन में। तो मैं वापस करता हूँ डॉक्टर पवन शर्मा जी को कि वो प्रोफेसर रामतीर्थ जी के कुछ सदविचार ले लें जैन साहब की प्रस्तुति पर, फिर दोनों अतिथि वक्ताओं का आज प्रेजेंटेशन पूरा होता है तो फिर डिस्कशन में हम लोग आगे बढ़े। धन्यवाद पवन शर्मा जी। धन्यवाद, धन्यवाद सर, बहुत बहुत धन्यवाद आपको। बहुत ही अच्छा रहा आज का चरक का दिन, तृतीय दिवस। दोनों विद्वानों ने बड़े अच्छे अच्छे ढंग से अपनी अपनी बात बहुभाषीय विधा से समझाई। बहुत ही अति उत्तम कार्यक्रम। मैं रामतीर्थ जी से आग्रह करता हूं। रामतीर्थ जी कहाँ है, जगह हमारे साथ? रामतीर्थ जी ये प्लीज स्टॉप शेयरिंग। जैन जी प्लीज स्टॉप शेयरिंग। यस, रामतीर्थ जी है क्या? हमारे आदरणीय, शायद उनका कनेक्शन कट गया है, हमारे आदरणीय प्रेम शंकर पांडे सर जुड़े हुए हैं। आज मैं उनसे सबसे पहले आग्रह करता हूं कि कृपया हमें अपने अनुभव शेयर करें, आज के विचार भी शेयर करें कि आज का कार्यक्रम उन्हें कैसा लगा। ओम भिषजाम साधु वृत्तानां भद्रमागमशालिनां अभ्यस्त कर्मणां भद्रम भद्रम भद्राभिलाषिणां।
आदरणीय हमारे दोनों वक्ता गण शर्मा जी, डॉक्टर भोत्री जी, और हमें लगता है चले गए हैं, और हमारी सभा में उपस्थित सभी विद्वत जन, दोनों ही वक्तव्य बहुत ही अच्छे रहे। और पहले वक्तव्य पर तो काफी चर्चा हो चुकी, और अभी जो आहार विशेषायतन पर डॉक्टर साहब ने चर्चा की, बहुत अच्छे ढंग से अपनी बात को रखा। आहार शब्द से सामान्यतः समझा जाता है कि जो कुछ खाया जाए, लेकिन जो उसका दूसरा पक्ष है वो ज्यादा महत्वपूर्ण है। अभी डॉक्टर साहब चर्चा कर रहे थे कि जिससे शरीर का पोषण हो। अभी डॉक्टर अग्निहोत्री जी ने चर्चा किया कि जिससे देह का पोषण हो, जिससे धातुओं का पोषण हो। तो अभी मैं लिख रहा था एक समय नहीं मिल रहा है, मैं एक कोर्स लिख रहा हूँ आयुर्वेद पर, आयुर्वेद के पारिभाषिक शब्द जो है उन पर। तो उसमें एक आहार का अर्थ व्याख्या कहिए, आसमंतात हियते, ये तो सामान्य व्युत्पत्ति है, लेकिन मैं जो अपने ग्रंथों का जो निचोड़ है, जो सारांश है, उसके हिसाब से मुझे लगता कि आसमंतात हियंते धातो अमेन साहार, जिससे पूरी तरह से संपूर्णता के साथ धातुओं का आहरण, आहरण मतलब ले आना, ही हरण धातु है, और उससे भय प्रत्यय लग के आहार शब्द बनता है। तो जिससे शरीर की धातुओं का पूरी तरह से हरण हो, मतलब शरीर की धातुएं, जिससे शरीर के अंदर धातुओं के साथ जो पूर्व में धातुएं उपस्थित हैं, उनके साथ जो आहार में धातुओं के पोषक तत्व हैं, वो जिनसे उन तत्वों से जब धातुओं का पोषण होता है, वही वास्तविक आहार है। नहीं तो आप कंकड़ पत्थर कुछ भी खा लीजिए, उसको भी आहार। अब आहार विधि विशेषायतन पर इतनी अच्छी चर्चा किया डॉक्टर साहब ने, उस पर बहुत कुछ कहने की आवश्यकता नहीं है। आपको साधुवाद, बहुत अच्छे ढंग से आपने अपने विषय को रखा, धन्यवाद। बहुत बहुत आभार सर आपका, बहुत बहुत आभार। मैं आशा का मेरे साथ आज मैं आदरणीय डॉक्टर सीपी शर्मा जी को बुलाऊं, उसके पहले कल के हमारे वक्ता डॉक्टर भारत चौरागड़े जी जुड़े हुए हैं, ही इज प्रिंसिपल इन भोपाल। डॉक्टर भारत, ही विल बी स्पीकिंग टुमारो, आज कुछ बोलना चाहेंगे? जी नमस्कार भरत जी, नमस्कार, आप अनम्यूट है। आपकी आवाज नहीं आ रही है, लेकिन भरत जी की आवाज आने में कुछ तकलीफ हो रही है। डॉक्टर सीपी शर्मा जी, आदरणीय डॉक्टर सीपी शर्मा जी, प्रणाम जी। जी नमस्कार सर, नमस्कार। नमस्कार सर, नमस्कार सर। जी सर, जैसा आज का जो आपका टॉपिक रखा, ऐसे मैं सोचता हूँ कि एक दिन मेरा भी रख लो, छोटा सा बात कला कली अध्याय के ऊपर रखूंगा मैं अपना। तो डेट बोलिए, डेट बोलिए, आप भी और प्रेम शंकर पांडे जी भी डेट बोलिए दोनों। ये आपके ऊपर है सर। नहीं नहीं, 7 तारीख के बाद 16 तारीख के बीच में कोई अभी बोल दीजिए ना, मैं अभी तुरंत नोट करने को तैयार।
सात के बाद आठ लिख लो आप मेरी। थैंक यू सर, थैंक यू। आठ लिख लो आप जी। और इस बीच में सर एक एक, एक बात और बता दें कि जो जो टॉपिक हो जाए उसके अलावा कुछ नया कलेवर देने का प्रयास करेंगे हम। हाँ बिल्कुल बिल्कुल, हमारा पहला उद्देश्य तो नई नई प्रतिभाओं को सामने लाना है जी। नई नई प्रतिभाएं सामने आए, बिल्कुल बिल्कुल, जैसा भी आप रिकमेंड कीजिएगा, अच्छे स्पीकर रिकमेंड कीजिएगा। हमारा आज जो चल रहा है सर शनिवार को जी, 8 तारीख को फिर शर्मा जी बोल रहे हैं। पांडे जी आपकी डेट 13 को रख लीजिए, शनिवार का दिन पड़ेगा। जरूर जरूर, टॉपिक बता दीजिएगा। टॉपिक सर, टॉपिक वैसे मैं बात कलाकली भाव पर रख लिया है। टॉपिक का आप बताइए क्या रखें, जैसा आपको आपका आशीर्वाद चाहिए। मेरा बता दीजिए, 10 दिन परीक्षा भाव पर रखें। क्या साहब, 10 विध परीक्षा भाव, परीक्षा भाव 10 विध परीक्षा भाव। ठीक सर, ठीक सर। मेरा और कोई इसी सत्र में बोलना चाहे तो मुझे प्लीज बताए। जी सर, आज के टॉपिक पर जो चर्चा चल रही थी सर, आपकी आवाज बंद हो गई शर्मा जी। जी सर आवाज बंद हो गई, अब चालू है। मुझे बोलना है ना। हाँ बोलिए ना, आप बोलिए। पद्म पुराण में सर, पद्म पुराण में लिखा है अन्नेन धारेत देवम देहम देह, अन्नेन धारेत देहम कुलम शीलेन धारेत प्राणः मित्रेण धारेत क्रोधः सत्येन धारेत। अन्न देह को धारण करता है, अन्नेन धारेत देहम, अन्नम वै प्राणः, अन्नः प्रीणनः सद्यो बल क्रदः देह देह धारकः आयुस्तेजः संयुक्तोत्साह अग्निविवर्धन। आचार्य सुश्रुत कहते हैं, चरक ने कह दिया देहो त्याहार संभव, अन्नम वही प्राण, अन्न के अन्न ही प्राण है। जो आहार है इस आहार को आचार्यों ने पांच भौतिक पंच महाभूतात्मक षड रसात्मक द्विविध वीर्यात्मक विंशत गुणों चतुर्विध इस तरह से उसको अलग अलग कैटेगराइज करके क्लासिफाई करने का प्रयास किया। यह आहार जो हमारा पांच भौतिक शरीर है, इस पांच भौतिक शरीर को आहार के माध्यम से ही क्षतिपूर्ति कर हम मेंटेन करने का प्रयास करते हैं। इसी संदर्भ में आचार्य कृष्ण ने कहा त्रयो उपस्तंभ, आहार स्वप्नो ब्रह्मचर्य मिति। जहां हम त्रिएषणाओं की कल्पना की, हमने हमारे आचार्य ने त्रिएषणाओं की कल्पना की, उसमें प्राण प्रथम एषणा थी हमारी, जीवन मस्ट है। उसके बाद ही फिर धन एषणा और परलोक एषणा, मोक्ष की प्राप्ति के लिए जो भी परिकल्पना आचार्य ने बनाई। आज जो हमारे वक्ता थे जितेंद्र जी, जितेंद्र द्वारा अष्टविधि आहार विशेष आयतनानी के ऊपर
जो भी वक्तव्य प्रस्तुत किया वो उनका एक अच्छा प्रयास था। मैं डॉक्टर रामतीर्थ शर्मा और डॉक्टर जितेंद्र को साधुवाद देता हूँ कि इन्होंने कम से कम एक चरक चिंतन में, चरक की इस श्रृंखला में मध्य प्रदेश का एक प्रस्तुतीकरण प्रस्तुत किया। आचार्य रामतीर्थ जो हमारे चरक के मध्य प्रदेश के एक सक्षम व्यक्तित्व हैं, उनके द्वारा डॉक्टर जितेंद्र जी को जो प्रोत्साहन दिया उसकी परिणति हुई कि डॉक्टर जितेंद्र ने एक भले ही वो अल्प प्रयास हो तो प्रयास रहा उसका, इसके लिए वो साधुवाद के पात्र हैं। डॉक्टर जितेंद्र आप अपनी क्षमताओं को पूरी तरह से परिष्कृत कर नवीन कलेवर और आधुनिक विद्या को समायोजित करते हुए प्रस्तुत करने का आगे प्रयास करते रहें, ऐसी मेरी आपके साथ सद्भावना है। आयुर्वेद केवल आहार के पांच भौतिक संगठन ही आयुर्वेद में महत्वपूर्ण नहीं है, अपितु आहार योजना, आहार संयोग, आहार पाक विधि, आहार की मात्रा, आहार ग्रहण करने के नियम, आहार ग्रहण करने का समय और आहार ग्रहण करते समय हमारी मन स्थिति आदि सभी का एक प्रभावी उल्लेख आचार्य चरक ने विशद रूप से चरक संहिता में प्रस्तुत किया। तो मैं आचार्य चरक जिन्होंने आहार का जितना अच्छा वर्णन विभिन्न संदर्भों में प्रस्तुत किया उसके लिए आचार्य चरक के आहार अष्टविधि आहार विशेष आयतनानी, आहार परिणाम कर भावानी, आहार विधि विधानम, ये सब आदर्श भोजन विधि और ये नित्य अभ्यास के योग्य आहार, नित्य अभ्यास के अयोग्य आहार और त्याज्य आहार, इन सब का जो संस्कार स्वभाव गुण अनुकूलन और विरुद्ध विशेष का जो समायोजनीय व्यवस्थापन आचार्य चरक ने प्रस्तुत किया उसमें आंशिक प्रस्तुति डॉक्टर जितेंद्र द्वारा की गई। डॉक्टर जितेंद्र नई विधा के नए व्यक्तित्व हैं और मैं उनसे कहूंगा कि वो अपना प्रयास जारी रखें। तो बहुत धन्यवाद सर, बहुत बहुत धन्यवाद जी सर। आगे कंटिन्यू करूं या खत्म कर? हाँ, साढ़े दस बजने वाले हैं सर। चलिए तो आप मेरा रहेगा सर, जो भी विषय रहेगा मैं विशेष रूप से बात करा के लिए मेरा निदान स्थान पर फोन पे बात कर लेंगे सर। ओके बॉस, ओके, राइट सर, राइट सर। मैं अब स्टेज अग्निहोत्री जी को देता हूँ। मेरी आंखें देखिए, आप जानते हैं 9:30 बजे सोने वाला आदमी, चरक जी की कृपा से अभी तक जग रहा हूँ। अब आप समझिए सर। जय हो, जय हो, जय हो। धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद जी। कोई नहीं, हमारे दोनों अतिथि वक्ताओं का प्रस्तुति होने के साथ ही आज की प्रस्तुति का कार्यक्रम पूर्ण होता है। अब जो डिस्कशन की श्रृंखला चलती है उसमें हमारे पास अभी सीपी शर्मा साहब के विचार आ गए। हम भारत जी को रिक्वेस्ट कर रहे थे, यद्यपि वो कल के हमारे अतिथि वक्ता हैं, उन्होंने माइक ऑन भी कर लिया था, अनम्यूट कर लिया था, तो अगर आप कुछ कहना चाहेंगे तो आप अपनी बात 2 मिनट में बतलाइए आज की प्रस्तुति के संबंध में, या आपका कोई अपना और भी सुझाव है अगर। हाँ जी जी, स्वागत है आपका, आइए, नमस्कार। डॉक्टर भरत जी आपका स्वागत है, आइए। आपकी आवाज नहीं आ पा रही है।
डॉक्टर भरत जी, आप आपकी आवाज उपलब्ध नहीं हो पा रही है, आपका माइक तो ऑन है। हरिओम भरत जी, नमस्कार। आपके पिछले प्रयास में भी आपने आपका माइक तो ऑन हो गया था, लेकिन आवाज नहीं आ रही है। आप थोड़ा कनेक्शन देखिए। इस बीच हम अपने अन्य दूसरे वक्ताओं को में से चाहेंगे कि हमारे डॉक्टर परीक्षित देवनाथ जी, वो कभी कभी अपने विचार देते हैं, हमारे पूरी आईआरएस संस्था को पूर्ण रूप से संभालते हैं। परीक्षित जी, आप आज के प्रस्तुति में कुछ कहना चाहेंगे? मेरी आवाज आ रही है? नमस्ते सर, हाउ आर यू? जी हम ठीक हैं। आप अपने आज की प्रस्तुति पर विचार रखेंगे? नहीं सर, मैंने सुना ठीक है। चरक का तो विचार, चरक जयंती में जिन्हों जो वक्ता रह चुके हैं मेरे से बहुत ज्यादा जानकारी वाले हैं, मैं तो तुच्छ आदमी हूँ, तो मैं तो सिर्फ सुन रहा था और मुझे बहुत ज्ञान मिला आज चरक के जयंती के ऊपर, जो जो स्पीचेस वक्तों ने रखा है और बहुत कुछ सुनने को मिला है, और ये तो जारी रहेगा अभी 15 दिन तक, तो हम लोगों का क्या है, एक रिकैपिटुलेट हो जाएगा, फिर जो पढ़े थे फिर से पढ़ाई का एक अवसर मिल रहा है, फिर पढ़ाई भी हो जाएगा। जी जी, और ऐसे ही चलता प्रतिक्रिया मिली? जी नहीं, बहुत अच्छा, आपने सही कहा, हर दिन कुछ नया सीखने को मिल रहा है। बिल्कुल बिल्कुल, चरक चरक संगीता और चरक पर वक्तव्य देने वाले सभी लोग पूर्ण रूप से विचार से ही तो उत्प्रोत हैं, वो विचार की श्रृंखला ही तो हम लोग को आगे अनुप्रेरित करती है। तो हमारे वैद्य तपन जी अभी हमारे चरक शिरोमणि जी हमारे साथ विराजमान हैं। हम समझते, हमने उस समय उनको कहा था कि हम ये प्रस्तुति के बाद कुछ और उनके आशीर्वचन चाहेंगे, तो सर आप थोड़ा सा और कुछ 2-4 मिनट बताइए। स्वागत आपका। नमस्ते, ये अष्टविध आयुर्वेद आहार प्रणाली वो बेसिक प्रिंसिपल्स ऑफ डायटेटिक्स है, लेकिन उसमें से एक का भी आज पालन हम लोग नहीं कर पा रहे हैं, और नहीं करते हैं जानबूझ के या परिस्थितिवश या कालवश। सब जितने भी अष्टविध आयतन है वो सभी का हम उल्लंघन करते हुए 4 रास्ते पर खड़े खड़े कंधे खोमचे वाले के पास से समोसे या पानी पूरी कचौड़ी सब खाते हैं, और उसमें ना राशि होता ही नहीं, ना कोई ठीक से कोई उसका पालन करता है। फिर भी किसी का ऐसा तो स्वास्थ्य नहीं बिगड़ा, सब लोग अपने अपने कार्य में आराम से काम कर ही रहे हैं। ये जब ट्रांसकल्चरल ट्रांसमिशन होते रहते हैं, आदमी आज इधर है कल हांगकांग में होगा, परसों ताइपेई में होगा, नर्सों वापस लंदन में खाते रहेगा, तो उसके लिए ये अष्टविध आहार विशेष आयतनानी अब उतने सार्थक नहीं जा जाते। और ये उसके साथ ये जो धनेशणा और प्राणेशणा है वो इतनी प्रबल होती है कि आहार विशेष आयतन वो, इसलिए महाराज जी ने बता भी दिया कि घस्मराहा खराहाराहा स्त्री व्यायाम मज्जनित्याहा विरुद्धम अभिवितथम भवेत। तो आजकल पता नहीं हम सब लोग इतने विरुद्ध को भी वितत करने वाले हो गए हुए हैं कि ज्यादा कोई इतनी बड़ी परेशानी होती नहीं। और मैं समझता हूँ कि अगर आपको बहुत ऊंची योग या ऐसी कोई विधाओं में आगे काम बढ़ना हो तो ये सब बातें मायने रखती है, अदरवाइज धनेशणा प्राणेशणा में ये कोई उतने परेशान करने वाले आयतन नहीं है। मैं समझता हूँ उसको अगर डायटेटिक्स किसी को पढ़ा रहे हैं तो उसके बेसिक प्रिंसिपल के हिसाब से ये जरूर बताना चाहिए। बाकी आप अपने पंजाबी फूड जो
पूरे देश नहीं पूरी दुनिया में पेनिट्रेट कर चुके हैं। उसमें देखो हर एक में दूध के साथ मलाई के साथ नमक, नमक के साथ फ्रूट्स, फ्रूट्स के साथ दूध, दूध के साथ नमक और कॉम्बिनेशन होते हैं। अगर तो वो तो चक्कर खाए पड़े, ये तो देखा ही नहीं जा सकता। अब बोलते हैं पर्युषिता माई माची मरणाय, टमाटर अगर पुराने हो जाए तो वो मार डालते हैं। अब अपन जो केचप की बोतल होती है वो 6-8 महीने से ज्यादा ताजी मिलती ही नहीं, और हम मजे से खाते हैं, कुछ नहीं होता। कौन क्या क्या हो गया उतना जितना वो मरणाय लिखते हैं। हम मर तो नहीं जाते लेकिन उतनी बड़ी प्रॉब्लम भी नहीं कर, इसलिए वो युगानुरूप होना चाहिए हर एक चीज। अगर आपको आहार विशेष आयतना आज के संदर्भ में देखना है तो फिर उसको नजरिया ये नहीं रखना पड़ेगा, दूसरे नजरिए से उसको डिफाइन करना पड़ेगा, क्योंकि डायटेटिक्स इम्पोर्टेंट है। विशेष आयतना को अगर सोचने जाएंगे तो फिर वो पंजाबी तो छू ही नहीं सकते, और वो जो परदेश से आए हुए फूड है को रिजोर्ट वो मेरी बच्ची बनाती है, कुछ टाकोस माचोस पाचोस पता नहीं क्या नाम है ऐसे मोमोस मोमो पता नहीं मालूम नहीं ये सब क्या चीजें हैं, अंदर जाके क्या काम करती होगी और कैसे उसके रस भी मारा के अंदर हाँ पता नहीं, लेकिन चलता है सबका। अब ये ग्लोबल विलेज बन गया है ना पूरी दुनिया, तो उसमें सब चलता है, और सुबह लंदन में खाते हैं, शाम को भरतपुर में खाते हैं, दूसरे दिन सुबह कोलकाता में खाते हैं। ये हमारे पवन जी ही बड़े आया वर्ग इधर से उधर उधर से इधर घूमते रहते हैं, और इसलिए वैद्य को तो सदा तुर बोला ही, लेकिन अब पूरी दुनिया, इसलिए मैंने वो जो श्लोक है ना जाना मना उसको थोड़ा ट्रांस चेंज कर दिया है, सर्वे न सुखिन संतु सर्वे संतु सदा मया, सर्वे भद्राणी भद्राणी पश्यंतु मा कश्चित दुख मा भवेत्, कि भाई सबका कल्याण हो, सब शांत हो, सबके पास पैसा हो और बीमार पड़ते रहो ताकि मैं सुखी रहूं। क्या करें अब वो से कितना भी बताओ कोई कुछ मानता समझता है ही नहीं, इसलिए सर्वे संतु निरामया। अभी एक परायणी के क्लिनिक के उद्घाटन में गया था, दो शंकराचार्य आ गए तो वो तो चिल्ला चिल्ला के सर्वे संतु निरामया सर्वे संतु निरामया मेरे को बोलने का है, तो मैंने बोला स्वामी जी आप जरा प्रसंगोचित बोलिए, ये हॉस्पिटल का उद्घाटन है, अगर सबको सर्वे संतु निरामय बोलते रहोगे तो ये खाएगा क्या बेचारा। इसलिए ये बहुत सारी चीजें उसका ये युगानुरूप परिवर्तन बहुत आवश्यक, या तो वो पुनर्संस्करण का टाइम हो ही गया है, क्योंकि चरक के 2500 साल बाद सुश्रुत और सुश्रुत की 2000 साल बाद भागवत, अब भागवत की 2022 साल हो गए हैं अपन, क्योंकि भागवत और जीसस समकालीन हुआ करते, जीसस के 2022 साल हुए तो भागवत भी 2000 साल के हो गए, तो दो दो हर 2000 साल में संहिताओं के प्रति संस्करण होता आया है, तो नाउ दिस इज द हाइट, हमने तो 22 साल खो दिए, अब जरूरी है सब मिलें और संहिताओं का पुनर्संस्करण करें। ऐसे टॉपिक्स हैं जिसका इस ट्रांस कल्चरल और या इंटर कॉन्टिनेंटल परिभ्रमण विचरण में उसका क्या पार्थक्य है, वो सब सोचने की बातें संहिता के लिए जरूरी है।
कि थैंक यू सर, थैंक यू, बहुत बहुत आभार, आपने बहुत ही अच्छे विचार दिए। और सत्य ये कि सिद्धांत पक्ष के साथ साथ उसका जो प्रयोगात्मक स्वरूप है उसको युगानुरूप बनाने की आपने विशेष बल दिया है। और सत्य नहीं तो अगर हम चरकोक्त दिनचर्या संध्याचर्या रातचर्या की बात करें तो हम इसमें जो है वो अतिक्रमण कर रहे हैं। चरक ने तो जॉब करने की बात ही नहीं बोली, वही तो ना, वो तो रोज ही अतिक्रमण हो रहा है, डे नाइट शिफ्ट के वजह से सारा अतिक्रमण हो रहा। और रही बात पानी पूरी खाने की, वो तो ओक साथ में हो गया है, और शादी ब्याह सब रात के होते हैं, वहां पर 29-30 दुकानें लगती हैं, तो वो तो फिर ये या तो साल में एक बार कर लिया तो वो भी कारण तो बन ही जाएगा रोग का। लेकिन मैंने तो आजकल एक सूत्र बनाया है, साल की 12 होटल और 2 शादियां अलाउड है मेरी चिकित्सा में। और लोग बुरा मान जाएंगे, और लोग बुरा मानेंगे, और लोग की पता नहीं। मैं तो प्रैक्टिस की बात करता हूँ, मेरे पेशेंट को मैं अब साल महीने में एक बार होटल मींस 12 होटल साल के और 2 शादी, तीसरी शादी में जाना हो तो लिफाफा देके वापस आना है। तो अभी तो कोरोना ने सबको बचा दिया, कोरोना ने 2 साल तो कम से कम सबको सुरक्षित कर दिया, किसी को जाने आने का मौका लॉकडाउन में नहीं मिला। खैर आपके आशीर्वचन का बहुत बहुत धन्यवाद, आप पूर्ण रूप से प्रयोगात्मक है। प्रणाम सर, प्रणाम। मैं देख पा रहा हूँ कि हमारी जो प्रथम वक्ता है आज की डॉक्टर मीना तन्नेल जी, वो हमारे साथ जुड़ी हुई है। तो आप कुछ फीडबैक के तौर पर आपने सबको सुना और अपने गुरुजनों का आशीर्वाद भी मिला, तो आप ना कुछ विचार अपनी प्रस्तुति के साथ कुछ एड ऑन करना चाहेंगे तो आप 2 मिनट में बता दीजिए, जिससे कि आज के कार्यक्रम का समापन समारोह किया जाए। डॉक्टर मीना जी आप जुड़े हुए हैं? डॉक्टर मीना जी, हाँ यस, हाँ आइए, नमस्कार। आप अपना कुछ थोड़ा सा जो कुछ प्रथम वक्ता को मौका मिलता है 2 मिनट का आखिर में करना चाहो। नमस्ते नमस्ते नमस्ते, बताइए। थैंक यू सर। सर ये एक बहुत अच्छा मेरे लिए एक्सपीरियंस रहा, यहाँ पे मैं अपने विचार प्रस्तुत कर पाई, और जो इस पे मुझको आशीर्वचन जो तपन सर ने दिए बताए, जो उन्होंने अपना एक्सपीरियंसेस शेयर करे, उससे और ज्यादा भी नॉलेज एनहांसमेंट हुए है। जितेंद्र सर का जब आहार विधि विशेषायतन पे जो सुना, तो हर एक एक शब्द कुछ ना कुछ नया विजन दे रहा है, कुछ कुछ नया आगे रिसर्च का, और आगे मतलब एक विजन, एक स्कोप्स खुल रहे हैं, और आयुर्वेद के लिए जैसे स्टैंडर्ड अपलिफ्ट हो रहा है। तो ऐसे जो सेमिनार्स हैं, वेबिनार्स हैं, इसमें काफी अच्छा ज्ञानवर्धन हो रहा है मेरे लिए। तो सर मैं खुद अपने आप में एक एज अ स्टूडेंट ही यहाँ पे अच्छा फील कर रही हूँ कि मुझे हर चीज एक एक वर्ड भी सीखने को मिल रहा है। बहुत अच्छा लगा, आपने सही कहा। सच तो ये कि आप अपने इस ज्ञानवर्धन के अभियान को लगातार जारी रखिए, और रही बात स्टूडेंट होने की, तो असिस्टेंट प्रोफेसर से प्रोफेसर होने तक का जो क्रियाकाल है वो निश्चित रूप से स्टूडेंट बन के रहेंगे तो अच्छा आपको सहयोग मिलेगा, इसमें ज्ञानवर्धन भी होगा और छात्रों का भी उसको लाभ मिलेगा। मैं समझता हूँ कि आज की हमारी जो प्रस्तुति रही, और विशेष रूप से आपने जिस अनछुए पक्ष को इस तरीके से प्रस्तुत किया कि निश्चित रूप से ये वो दृष्टिकोण है कि अगर हम उस जमाने में कालजयी या परकाया प्रवेशी या त्रिकालदर्शी, इनकी हम चर्चा करते हैं, अब वाल्मीकि जी ने सब कुछ पहले से देख रखा था, भरद्वाज जी जानते थे रामचंद्र जी क्यों बन जा रहे हैं, एंड सो ऑन। तो ऐसे ही जब वो विभिन्न हेतु की बात होती है तो निश्चित रूप से सशरीर गए, या वैसे तो आज के कलयुग कहते हैं सशरीर कोई नहीं जाता है, फिर भी जो लोग गए युधिष्ठिर जी आखिर तक पहुंचे, वो फिर द्वापर युग की बात आती है, तो क्रमशः घटता बढ़ता रहा। जब तक सतयुग था तो सभी जगह सभी लोगों में गमन था, त्रेता युग में कुछ कम हुआ क्योंकि महामानव स्वयं पृथ्वी पर आ गए थे, लेकिन वो अपने कार्य विशेष के लिए आए थे। द्वापर में भी उसी तरीके की चर्चा होती रही, हवा में उड़ना या बाणों का चलना और नाराज शरीर के पुनः तर्कश में वापस आ जाना, तो ये सब जो आप चाहे वो निर्जीव वस्तु हो या सजीव वस्तु हो, वो एक प्रक्रिया रही होगी निश्चित रूप से। जो हमारा जो मैंने विमान संहिता की बात आती है उसमें यही सब था, और
उसको उस दृष्टि से आज में चरक में स्थित उन भावों को पकड़ना, और सच में ये कि जो हम युक्ति प्रमाण कहते हैं तो उसमें यही बात आती है कि बहु कार्यम योजना, तो बहुत प्रकार की योजना रही होंगी जिसमें कि हिमवत पार्श्वेश्वर मतलब बेस कैंप तक तो पहुंच ही गए थे, बेसिक कॉन्फ्रेंस तो हिमवत पार्श्वेश्वर हिमालयन की हुई थी, अब बेस कैंप से एक उन्होंने जंप लगा दी, जैसे कि हनुमान जी ने मैनाक से लगाई थी मतलब लगाया था सीधे पहुंच गए थे, वैसा कुछ रहा होगा। और वो सबसे बड़ी चीज है कि जनमानस की स्वास्थ्य की सेवा के लिए, उनके स्वास्थ्य के हित के लिए, आरक्षण के लिए ही ये पूरी प्रक्रिया इंद्र ने और शिव कुमारों से ब्रह्मा जी ने प्रजापति जी ने बनाई होगी, तो उसको पृथ्वी को कैसे लाया जाए। जैसे गंगा जी को पृथ्वी लाने के लिए भी भगीरथ जी बने, फिर शंकर जी की भी कृपा लेनी पड़ी, तो ऐसे ये आयुर्वेद के अवतरण के रूप में चूंकि दो तरीके हुए, जहां एक तरफ समुद्र मंथन हुआ वहां से धन्वंतरी जी का प्राकट मिलता है, अमृत की उत्पत्ति होती है, हरितकी की बात आती है, वहीं ये अपने अंतरिक्ष के इलाके से जो आना था स्वर्ग से उसका अवतरण होना था, वो दोनों काम अगर जोड़ा जाए तो निश्चित रूप से जनमानस के दृष्टिकोण से। और क्या है, हम कलयुग में अपनी एक सीमित दृष्टिकोण रखते हैं, इसलिए बहुत दूर तक नहीं देख पाते हैं, जहां पर कि हमारे गिद्धराज ने कहा था कि गिद्धि दृष्टि अपार मैं देखूं तुम ना ही, तो वह समुद्र के किनारे बैठ के वो लंका में अशोक वाटिका कहां है वहां सीता जी बैठी हुई है, तो ये सीधे सीधे एक पक्षीराज देख सकते हैं, तो आप सोचिए मनुष्य का बहुत ऊंचा अस्त्र ख्याल रहा होगा, तो आपका दृष्टिकोण को बहुत बारंबार उसको अभिनंदन है, आप इस विधा को और बढ़ाइए, और मॉडर्न मेडिसिन के मॉडर्न टेक्नोलॉजी के विशेष बीटेक वगैरह के क्षेत्र में जहाँ पर अभियांत्रिकी के काम होता है उनको इसमें थोड़ा सा तरंगित कर दीजिए, उद्वेलित कर दीजिए कि वो इस विषय में सोचें, संस्कृत भाषा में लिखित ग्रंथ हैं उसके लिए आप उपलब्ध हैं ही, तो ये कुछ काम आगे बढ़ेगा, शायद कुछ बहुत पीछे जाके कुछ चर्चा सार्थक निकल आए। आपने आइंस्टाइन को भी कोट किया, तो बहुत सी ऐसी बातें हैं जो हमारे चरक में इंतरस्थ तो हैं लेकिन अभी कार्य में आने में समय लगेगा, और हमारे जो पुरोधा लोग हैं उनका आपको आशीर्वचन और मार्गदर्शन मिलता ही रहेगा, आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं और धन्यवाद आपका। और चूंकि समय इतना अधिक हो चुका है सभी के, जी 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 पांडे बोलिए जी बताइए, जो हमारा लेक्चर होने की बात है, हम लोग चिकित्सक हैं, प्रैक्टिकल अगर हम चिकित्सा का विषय ले तो हमको लगता है कि ज्यादा अच्छा रहेगा क्या जैसे, नहीं आप सही कह रहे हैं, लेकिन देखिए चिकित्सा का विषय हो अथवा हमारे पूरे साल चलने वाली वेबिनार हो वो अलग चीज है, चूंकि ये आयोजन विशेष चल रहा है जिसमें हम चरक आचार्य चरक और चरक संहिता चरक संहिता चलेंगे, अभी तो पांचवे छठे अध्याय की बात हो पाई है, अभी चूंकि आहार तक पहुंचे हैं, तो आपकी रुचि नहीं जैसे कि उन्होंने बताया ना हमारे सीपी शर्मा साहब ने कि वो बात कला का लई अध्याय के बारे में चर्चा करेंगे, तो आपके अपने जिस विषय विशेष में दखल अच्छा है या पकड़ अच्छी है तो आप उसको अपने क्षेत्र में खींच लीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है, जब आप वक्ता है तो स्टेज आपका होता है, प्लेटफॉर्म आपका होता है, माइक आपका होता है, आप श्रोताओं के आकर्षण को अपने चुंबकत्व से जोड़िए तो बढ़िया हो जाएगी, बल्ले बल्ले हो जाएगी, तो रखिएगा, वक्ता को नहीं कोई रोकते, वक्ता प्रस्तुत करने वाले का तो उनका अपना है, या तो आप विषय दीजिए या विषय आप प्लेटफॉर्म से लीजिए, आप कामला पर रखते हैं, कामला पांडु कामला की चिकित्सा है, लेकिन कोशिश करिएगा कि जी आपकी प्रस्तुति चरक के ही इर्द गिर्द घूमनी चाहिए, चरक की बात कर रहा हूँ, सभी विद्वानों ने कहा है, हमने कामला पे एक बहुत बड़ा एक प्रस्तुति बनाई थी आपसे 40 साल पहले, तो उसमें हमने सभी ग्रंथों को लिया था, तो आप कामम दुखम लादि केवल चरक चरक की बात करें वो अच्छा, और उसमें आप हेतु लक्षण पूरी संप्राप्ति गठन और साथ साथ पथ्यापथ्य चिकित्सा पथ्यापथ्य पांडु और कामला का जो है कोशिश करिएगा कि हमें मॉडर्न मेडिसिन पर न डिपेंड करना पड़े उस स्थिति से पहले ही, जी उस स्थिति से पहले ही अपने रोगी को, बिल्कुल उस स्थिति से पहले ही अपने रोगी को, बिल्कुल बहुत अच्छा लगे, बहुत ही जी मैं जो करता हूँ वही बोलूंगा, बहुत बढ़िया, बहुत चिकित्सा का आयुर्वेद की चिकित्सा का अभ्यास है, मैं वही करूंगा और चरक को मैं बहुत फॉलो करूंगा। अभी आप इस समय क्या इंदौर से जुड़े हुए, कहां से जुड़े हुए? नहीं, प्रयागराज, उत्तर प्रदेश, प्रयागराज में, ठीक है, तो
तो आपका नंबर वगैरह तो पवन जी के पास है ना? हाँ, मैंने उस दिन डाला तो था, कल अच्छा। आज लिख दीजिए 9415 3161 91 9415 3161 91 6791 6791 फिर दिया। अच्छा, धन्यवाद आपका बहुत बहुत हमारे आदरणीय दुर्गा जी। हमको लगता है हम लोग जी, ठीक है, आपने अच्छा क्लियर कर दिया। हाँ। आपको टॉपिक आप टाइप करके या फोन पे बता हाँ, दीजिएगा पवन जी को। हम बता देंगे, बता देंगे। कामला ही हमारा प्रधान रहेगा जी, पांडु और कामला के आज विशेष चिकित्सा है जी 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 चरक का दृष्टिकोण रहेगा हमारा जी जी जी। नमस्कार जी, आदरणीय डोमा जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। अगर नींद उनको बाधित न कर रही हो तो दो मिनट के लिए आप अपने आज के आशीर्वचन दे दीजिए, तो आज के हमारे दोनों वक्ताओं का जो है उत्साहवर्धन हो जाएगा। आदरणीय जगदीश डोमा जी नमस्कार। अग्निहोत्री जी नमस्कार, सभी लोगों को मेरा विनम्र प्रणाम। अभी पहले वक्ता जो बोल रहे थे कि स्पेस और उसके बारे में, तो स्पेस के बारे में अगर पुराने चरक से उससे पहले और आगे सोचे तो प्रैक्टिकल में अभी कोई दिखाए ये संभव है नहीं है, ये बात बोल नहीं सकता। लेकिन इतना ही मैं बोल सकता हूँ कि षट चक्र का जो करता है योग में, हर चक्र की सिद्धि, हर चक्र का जो कंसंट्रेशन होता है उसमें सिद्धि पा सकते हैं। और वो चक्र शोधन और चक्र जब शुद्धि करते रहते हैं तो उसका तो मैं बता नहीं सकता, क्योंकि ये तो आनंद मार्ग में थर्ड लेसन में आता है। तो जब ये प्रैक्टिस करते रहते हैं तो उसका तो सिद्धि आ ही जाता है। तो जिस सिद्धि अनाहत चक्र में पाया जाता है वो तो आराम से हवा में घूम सकते हैं, क्योंकि वो अनाहत चक्र तो वो स्थान है। तो ये सप्त महर्षि लोग ने, ये लोग ना तो काफी दिन पहले ही, माने जब से ये तंत्र का भाग ही है योग, जब सदाशिव ने एक सिस्टमेटाइज किया और जैसा करना है योग पद्धति, तो इसीलिए उनको योगेश्वर पहले कहलाया जाता। और सेकंड योगेश्वर, अगर जहां कहीं भी छानबान कीजिए, योगेश्वर कहीं रामायण में नहीं है राम के लिए, योगेश्वर सिर्फ कृष्ण के लिए हैं गीता में। और प्रथम योगेश्वर था वही सदाशिव ने, सेकंड योगेश्वर था कृष्ण ने, और थर्ड अगर योगेश्वर बोला जाता तो हम तो बोलते हैं अभी अनुभव करने के लिए काफी दिन होगा कि आनंद मूर्ति। तो ये सिद्धियां तो आसानी से है, और ये भी बता दिया तुम लोग साधना करोगे तो ये सिद्धि आएगा। अगर सिद्धि का आप समझे कि थोड़ा सा भी ध्यान दे, अगर उस ध्यान के अहंकार में कुछ दुरुपयोग हुआ तुम लोग तो पतन के शिकार हो जाएंगे। इसीलिए वो तो आते ही रहता है, क्योंकि सहस्रार चक्र तक जब कुंडलनी राइज होते रहता है, राइज होते हैं तो एक एक चक्र क्रॉस करते ही उसका सिद्धि मिलता है। तो ये जब चक्र के बारे में, चक्र में ही पूरा योग में सदाशिव जी ने एक सिस्टमेटाइज करके, उनके बाद ही तो सब लोग सीखे, उनसे पहले कहीं प्रस्ताव नहीं था, तब तो जो पद्धति सिखा है तो आचार्य लोग ने, महर्षि लोग ने, उसके बाद ही आए, सो उनसे पहले तो नहीं आए। तो उनसे पहले अगर प्रस्ताव करे, दक्ष प्रजापति का अभी जो आयुर्वेद में डिस्कशन होता है दैट इज वैदिक संस्कृति, एंड एट द सेम टाइम दक्ष प्रजापति वाज फादर इन लॉ ऑफ सदाशिव। व्हाई? He, Dakshayani was his first wife who get herself immolated in Daksha Prajapati's egg. Tab, ye jo hai na, parallel jo chalte aaya, idhar side mein Daksha Prajapati se Ayurveda kaisa aaya, to Daksha Prajapati ka prastav aaya, kahin Sadashiv ka to prastav nahi karte hain log. Mani, this Pauranic type and this Vaidic type is a partial outlook of Ayurvedic medicine. Because
the medicine of today, Aishya, is also put up by Sadashiva only. Agar uska nirvachan bole, vedanat iti rahati hi vaidya. Jo vedana ko nivaran karega, to wahi vaidya mana jayega. To vaidya ka ta parampara waisi hai. तो इसीलिए इस सिस्टम में जो योग के बारे में जो तंत्र का भाग ही है, तंत्रस आर वेरी प्रैक्टिकल, देयर मे बी मच मोर वॉचफुल ऑफ वैदिक लिटरेचर बट दे आर नॉट एक्चुअली प्रैक्टिस्ड, एंड वॉट एवर इज डन इन वैदिक परंपरा दैट इज ओनली सिंगिंग द ग्लोरी ऑफ द पंचभूतास. इवन आई डोंट थिंक दैट मेनी मोर थिंग्स आर रेफर्ड इन आवर डिस्कशंस दैट even today also, do we distinguish what is Panchamahabhuta and what is Panchabhuta? There is very fundamental difference in terminologies of Panchamahabhutas and Panchabhutas. Why? The Tanmatras are created right from Panchamahabhutas. And where are Panchabhutas? For example, here I will say that before Tanmatras, Panchabhutas are not created. If one thing is taken, any element is taken, for example, chlorine. Chlorine is available in gaseous form, in liquid form, and in solid form. How can one element will be? But unless until previous to that, that means one element, there was tanmatras created. When Srishti has come into emergence, then when Srishti started, tanmatras have come first. Tanmatras, after the emergence of, after the evolution, Pancham Mahabhutas have. That is why ye to itna theory hai. Anand Murthy ji ne space ke bare mein ek demonstration bhi diya. Pehli baar jo unke jo 16 saal ka ladka Germany bhej rahe the, unka naam tha Karunanand. Karunanand ne bahut chota tha, ye bol raha tha ki baba main itna chota kahan jaun, main Berlin kahan, वेस्ट जर्मनी के मैं कहां जान सकता हूं, मैं क्या करूं. रोते रोते बोलते तो अभी मैं कहां नहीं इतना करे तो नींद लग जाएंगे, नींद लगने का जरूरत नहीं है, मैं ये बात बता रहा हूं. उन्होंने जैसा बोल रहा था, छोटा लड़का है, तो उन्होंने बोले करना तुम जाना ही पड़ेगा. तो बाबा रो रहा था, जाने के लिए इच्छा नहीं था. तो देखो ठीक है करना, अगर तुम जा नहीं सकता है तो मेरा काम करने के लिए बहुत लोग तैयार है. तो उन्होंने दो उंगली को एकदम हवा में दे करके ऐसा उतार दिया, उतारने का तुरंत दो एकदम सैफ्रन रोब्स में उतर गए. लेकिन वो लोगों का मुख इतना एफल्जेंट लाइट था कि ये लोग अंदाजा भी नहीं कर सकते थे. उसके बाद में आनंद मूर्ति उनसे, वो लोगों से बातचीत करा, वो भाषा कौन भाषा उन्होंने बताया बाद में, इट इज देव भाषा. तो बात करने के बाद वो लोग फिर से इन्होंने उंगली दे दिया, तो वो लोग चले गए. तब जो है ना वहां पर चकित हो करके बोल देते हैं, बाबा ये कौन कहां से आए? आज अभी रिसर्च होने जा रहे हैं अग्निहोत्री जी कि आई रेड इन पेपर्स एंड आई थिंक दैट इन मोबाइल सम देयर इज गोइंग ऑन रिसर्च ऑन मार्स वेदर देयर इज पॉसिबिलिटी ऑफ लाइफ. तो कहां yes, कौन ग्रह से हुआ था, वो लोग कहां से उतरे, वो लोग स्पेस में कैसा ट्रैवल कर रहे हैं, और इज इट टू द एक्सपेक्टेशन ऑफ टुडेस ब्रेन्स, स्टिल दे हैव टू गो अहेड. तो उस दम कहीं लोग कहीं साल हजारों हजारों साल पहले ही ये लोग चर्चा करे, चाहे चरक न हो और उससे पहले तो आपने दो चीजें बढ़िया बताई. एक तो षड चक्र सिद्धि के द्वारा जो हमें लघिमा के प्राप्त होती है, तो लघिमा के द्वारा हम उड़न कर सकते हैं. और जो दूसरे ग्रहों से आने वाले चमत्कारिक रूप में बताया, कई बार उड़ंत अस्तरियों की चर्चा आई, कई बार ये तारक देखे गए, एक चीज. दूसरी चीज आपने चर्चा की कि अगर हम सदाशिव जी को जो योग का प्रथम पुरुष मानते हैं, प्रथम महापुरुष मानते हैं, बिल्कुल सही है. लेकिन जैसे आपने दक्ष प्रजापति का नाम आयुर्वेद के
अवतरण में आता है, तो यह सही बात है। जैसे कि विधेयराज जनक जी भगवान मर्यादा पुरुषोत्तम के ससुर होते हैं, तो इतने बड़े महापुरुष के ससुर होने के लिए खुद में भी योग्यताएं होती हैं। ऐसे ही अगर सदाशिव के जो ससुर बने सती जी के कन्या के रूप में प्राप्त कराने के कारण वो दक्ष प्रजापति जी हुए, तो स्वाभाविक सी बात उनमें बहुत कुछ अंतर्निहित गुण तो रहे होंगे। अब एक और चीज है कि वीरभद्र ने आके उनका वो विध्वंस कर दिया था यज्ञ, और वहां क्या है कि योगाग्नि में उन्होंने अपने शरीर को भस्म किया। तो अलग अलग पुराणों में अलग बात है, अगर शरीर भस्म हो गया था फिर महादेव जी उस जो सती जी का काया था उसको 51 शक्तिपीठ में अंग जो गिरे हैं, फिर अंग तो बचे ही नहीं थे अगर भस्मीभूत हो गए होते, तो वो योगाग्नि के द्वारा उन्होंने प्राण निकाल दिए थे। यज्ञ पहले ही भस्म खत्म हो चुका था, वो तो विध्वंस कर दिया गया था, तो उन्होंने गुस्से में आके योगाग्नि से अपने प्राण दे दिए, यज्ञ विध्वंस हो गया था, अपना शरीर वहां से हवन कुंड में नहीं डाला। मतलब ये बहुत सारे जो इंटरमिंगलिंग खत्म बातें हो जाती, नहीं तो उनके अलग अलग अंग भारत के और पाकिस्तान बांग्लादेश में गए, नेपाल में गए हैं। तो ये ऐसे ही वो लोग निश्चित रूप से परम पुरुषों के भी ऊपर वाली श्रेणी होती, जो वो आकाशचारी हो जाए, पाताल चले जाए, कणकण में व्याप्त है, शरीर में व्याप्त है, जीवधारी में व्याप्त है, तो उनके उनके बारे में बस प्रणाम ही कर सकते हैं, शब्द से ऊपर है वो उनको जी। तो आज का हम शरद जी ने बताया ना वो कि आवेशश्चेत सो ज्ञानम अर्थाराम चंद्रता किया दृष्टि सोत्रम स्मृति कांति, बिल्कुल दर्शनम, तो ये योगियों का बल है, और जिसने योग सिद्धि प्राप्त कर ली वो सब कुछ कर सकते, अष्ट सिद्ध नवनीत के दासा बन जाते, तो फिर तो उठेंगे चाहे कहीं जाए कोई फर्क नहीं पड़ता, पाताल भी चले जाएंगे कुछ भी कर लेंगे। तो आज का हम आप सभी को धन्यवाद देते हैं, समय बहुत हो चुका है, सभी हमारे वो महानुभाव जो आज के प्लेटफॉर्म पर जुड़े उन सबका बहुत बहुत धन्यवाद। और आज हमारे आज के जो अतिथि वक्ता डॉक्टर मीने जी और डॉक्टर जितेंद्र जैन जी, दोनों ने अपने ज्ञान के द्वारा हम सबको और साथ साथ जो हमारे यूट्यूब से जुड़े हुए हमारे सभी श्रोता और दर्शक रहे होंगे उनको अपना ज्ञान उपलब्ध कराया। आशा करेंगे कि हम आप लोगों को बार बार बुलाते रहेंगे और आपसे पुनः पुनः इस तरीके की चर्चाओं में भागीदारी लेना सुनिश्चित कराएंगे। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद और वक्ताओं का धन्यवाद। गुड नाइट शुभरात्रि, सभी को नमस्कार। नमस्कार।